ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم محترم مشايخ علماء کرام معزز اساتذہ و طلباء خواتین و حضرات اور جملہ سامعین و ناظرین اللہ جل مجدہ کی توفیق سے ہم نے اپنی سلسلہ وار گفتگو میں دفاع شان سیدنا صدیق اکبر و شان سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے باب میں پچھلی نشست میں مسئلہ فدق پر تفصیلی گفتگو کی اور قرآن مجید احادیث نبوی اور جلیل القدر کتب شیعہ اور جملہ شروع ہے نہج البلاغہ جتنی شروحات ہیں ان کی روشنی میں اس مسئلے پر واضح طور پر ایک رائے سامنے رکھ دی اور پوری تحقیق سامنے رکھ دی کہ مسئلہ فدق پر سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کاملاً راضی ہو گئی تھی اور اس پر کوئی اختلاف یا ناراضگی یا طبیعت مبارکہ پر کوئی بوجھ اور ثقل باقی نہیں رہا تھا اور سیدہ کائنات نے اللہ کو گواہ بنا کر حلفاً اپنے راضی ہونے کا اعلان کر دیا تھا اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کو گواہ بنا کر حلفاً حضور علیہ السلام کے طریقے کے مطابق عمر بھر مال فیء اور فدق کی آمدنی کی تقسیم کا وعدہ کر لیا تھا اور اسی طرح پورے 30 سال تک خلفاء راشدین کے ادوار میں بشمول سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم ان کے دور میں بھی وہی عمل رہا جو ابو بکر صدیق اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے دور میں تھا۔ اس پورے دلائل کو اور حوالہ جات کو پیش کرنے کے بعد اینڈ پر میں نے یہ بات کی کہ آخر میں صرف ایک نقطہ رہ جاتا ہے کہ بعض اہل تشیع حضرات ان کا ایک سوال پورے دلائل سن کر کہ ناراضگی کا مسئلہ حل ہو گیا، ناراضگی ختم ہو گئی، اب ناراضگی کا تذکرہ کرنا سیدہ کائنات کو ناراض کرنے کے مترادف ہے، اللہ کے رسول کو ناراض کرنے کے مترادف ہے، وہ مسئلہ ختم ہو گیا، اب بحث ہے صرف اس روایت سے جس کو برا اچھالا گیا ہے صحیح بخاری میں کہ اس میں جو لفظ آئے ہیں غادبت و حجرت کہ ناراض ہو گئیں اور آپ سے لا تعلق ہو گئیں اور کلام نہیں کیا، اس کا پھر کیا معنی ہے؟ میں نے کہا تھا اینڈ پر اس کو انٹرٹین کروں گا، آج کی نشست انشاءاللہ پوری تفصیل سے اس نقطے پر گفتگو ہوگی۔ قبل اس کے کہ میں روایت کے ان الفاظ کی طرف آؤں، ایک بڑی اہم حدیث ہے جس کا ذکر اس موضوع کو شروع کرنے سے قبل نفس مضمون کو سمجھنے میں بڑا مددگار ہوگا، اور وہ بھی متفق علیہ ہے، صحیح بخاری میں بھی ہے۔ اب بحث چونکہ بخاری اور مسلم کی روایت پر ہو رہی ہے، چونکہ اعتراض بھی اسی پر کیا گیا، تو میں یہ بیان کر رہا ہوں، اور یہ دوسری کتب میں بھی آئی ہیں تفصیلات بخاری اور مسلم میں اور دیگر کتب حدیث میں بھی،
सीदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अनु के पास कुछ सहाबा कराम मौजूद थे, सीदना उस्मान गनी, अब्दुर्रहमान बिन औफ, हजरत जुबैर, हजरत साद मौजूद थे। सीदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अनु के पास हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अनु और सीदना मौला अली अल मुर्तजा करम अल्लाह वजहुल करीम, यानी चचा भतीजा, दोनों बुजुर्ग आपस के इख्तलाफ की शिकायत लेकर, एक मुकदमा लेकर सीदना फारूक आजम के पास आए। और यह मुकदमा क्या था? यह इसी माल फदक के बारे में था, अमवाल बनू नज़ीर के बारे में था। ये जो सदक़ात मदीना, माल फदक, जो अमवाल फै थे, इन अमवाल फै के हवाले, इनकी आमदनी के हवाले से इन दो में भी एक इख्तलाफ था। मैंने अर्ज किया कि समझने में मदद मिलेगी, बहुत मदद मिलेगी। सीदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए, इजाजत मांगी, आप अंदर आ गए। हजरत अब्बास ने कहा, या अमीर अल मोमिनीन, अक़दे बैनी व बैन हाजा, मेरे और इसके दरमियान, यानी हजरत अली अल मुर्तजा के दरमियान ये फैसला कर दीजिए। दूसरे सहाबा कराम ने कहा कि इनका इख्तलाफ बहुत शिद्दत इख्तियार कर गया है, आप जल्द इनका फैसला फरमा दें ताकि सुकून हो जाए। उन्होंने अपना केस रखा, केस वही था जो मैंने आपको अर्ज किया। वो चाहते थे कि जो अमवाल फै और अमवाल बनू नज़ीर हैं, जैसे फदक और अमवाल फै की आमदनी, सीदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला उन्होंने क्या किया था कि इन दोनों को मुतवल्ली बना दिया था, बशमूल फदक के अमवाल फै पर, बनू नज़ीर पर, इन अमवाल पर, कि ये हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक, सैयदना सिद्दीक अकबर के तरीके के मुताबिक, हुक्म शरीयत और हुक्म रसूल के मुताबिक, ये जो इनकी आमदनी है ये तकसीम करने के जिम्मेदार होंगे। जैसे वजारत दे दी जाती, वजीर आजम किसी को मिनिस्टर अपॉइंट करके उसके सौंप देता है काम, कि हमारी निगरानी में इन अमवाल की तकसीम आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक ये आपके जिम्मे होगी। तो ये तौलियत का केस है कि आपको मुतवल्ली बना दिया, आप इसके इंचार्ज होंगे इस मैटर के। उनके दरमियान इख्तलाफ था आपस में, वो आए और वो कहने लगे कि आप हम दो में तकसीम कर दें इसको। हजरत अब्बास आए कि हम दोनों जॉइंटली ये फरीजा अंजाम नहीं दे सकते, हमारी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, इख्तलाफ है, लिहाजा आधा आधा कर दें हम दोनों में, ये जितनी जायदादें हैं अमवाल फै की, तो हमारे जिम्मे आधी आधी तकसीम कर दें, तो आधे हिस्से को मैं डील करूं, आधे को अली डील करें। बहस उसी चीज़ से है कि वो अमवाल फै जो हैं उनकी जो आमदनी जिस तरीके से तकसीम हुआ करती थी अहले बैत में भी, बनू हाशिम में भी, दीगर मुस्तहकीन में भी, ताकि ये उस तकसीम के इंचार्ज हों, जिम्मेदार हों। उन्होंने कहा इसको हाफ ऑफ कर दें हमारे लिए। अब जब वो आए दोनों तकसीम कर दें, तो सीदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला उन्होंने चाहा कि इस अमवाल फै पर तकसीम का लफ्ज अगर इस्तेमाल हो जाए तो ये ऐसे लगेगा जैसे किसी की वरासत और जाती मिल्कियत बन गई। इस पर कसम और तकसीम का लफ्ज भी इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये किसी की वरासत नहीं है। जब उन्होंने केस रखा तो सीदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला उन्होंने फरमाया, فقال عمر انشدكم بالله الذي باذنه تقوم السماء والارض, सही मुस्लिम की इबारत, तमाम सहाबा को गवाह बनाया जिसके इज़्ज़त से जमीन और आसमान कायम है। अतअलमून अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال لا نورث ما تركنا صدقۃ, आका इस्लाम ने फरमाया था कि हमारी विरासत नहीं होती, हम जो छोड़ते हैं वो सदका होता है। قالوا نعم, तमाम सहाबा ने बयक जुबां कहा, हम जानते हैं, गवाह हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया था, तायद करते हैं। सुम्म अकबला अल अब्बास वाली, सारे सहाबा की शहादत और गवाही के बाद वह हजरत अब्बास और हजरत अली करम अल्लाह जल करीम की तरफ पलटे, सीदना फारूक आजम अमीरुल मोमिनीन रजी अल्लाह तआला, और अब उन दोनों से पूछा, यह है खास बात इस हदीस को कोट करने की रीजन, पूछा, फकाल अनशोदो कुमा,
بِاللَّهِ الَّذِي بِإِذْنِهِ تَقُومُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ أَتَعْلَمَانِ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ لَا نُورَثُ مَا تَرَكْنَاهُ صَدَقَةً. کیا آپ دونوں عباس اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما جانتے ہیں اس بات کی گواہی دیتے ہیں یا نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ہماری کوئی وراثت نہیں ہوتی انبیاء کی, ہم جو چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے قوم اور مستحقین کے لیے. قالا نعم, سیدنا علی اور حضرت عباس دونوں نے کہا ہاں ہم گواہی دیتے ہیں آقا نے اسی طرح فرمایا تھا. اور یہ وہ حضرت عباس اور حضرت علی ہیں, جب سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا ابو بکر صدیق کے پاس تشریف لے گئی تھی تو حضرت عباس بھی ساتھ گئے تھے اس وقت. اور کسی روایت میں سیدنا علی شیر خدا کا جانا بھی آتا ہے, مگر بہت سی روایات میں نہیں آتا کہ وہ ساتھ گئے, بعض روایات میں آتا ہے, زیادہ تر سیدنا عباس اور سیدہ کائنات کا جانا آتا ہے. وہ میں نے عرض کیا کہ وہ گئے تھے, ان کا خیال تھا شاید ہمیں ملے گا یا وراثت ہوگی ہماری, تو حدیث پاک سن کر سیدنا صدیق اکبر سے مطمئن ہو گئے اور خاموش ہو کے واپس تشریف لے آئیں. اب وہ جو میں نے انٹرپریٹیشن کی کہ مطمئن ہو گئیں اس حدیث پر, ان کی روایت پر اعتماد کر لیا, واپس آ گئیں, اور سیدنا صدیق اکبر جو ان کے گھر حاضر ہوئے تشریف لے گئے, وہ اپنے اطمینان قلب کے لیے اور کمال درجہ محبت اہل بیت کی خاطر کہ خاموش تو ہو گئیں, ممکن ہے ان کی طبیعت میں کوئی ملال نہ ہو, بوجھ نہ ہو, اسے بھی جا کے دور کر دوں, شہزادی یہ مصطفیٰ ہیں, اور اس کا بھی ازالہ کر دیا جا کے, اور اس وقت تک نہیں آئے جب تک آپ نے قسم کھا کے نہیں کہہ دیا کہ میں راضی ہو گئی. اب یہ بات اس کی سیدنا عباس اور علی شیر خدا دونوں عہد فاروقی میں اب تصدیق کر رہے ہیں. اب یہ دوسری قوی شہادت مل گئی حدیث متفق علیہ سے کہ یہ مسئلہ سیدنا صدیق اکبر کی حدیث سنانے کے بعد سیٹل ہو گیا تھا اور کنسیپٹ چینج ہو گیا تھا, انہوں نے تصدیق کی. قالا نعم, اس کے بعد سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے قرآن مجید کی آیت پڑھی کہ یہ خاصہ رسول میں سے تھا, کسی اور کو یہ حق نہیں پہنچتا. ما افا اللہ علی رسولہ من اہل القرآن فللہ وللرسول, وہ پورا بیان کیا اور پھر ارشاد فرمایا قال فقاسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بینکم اموال بنی النذیر فواللہ ما استأثر علیکم. چونکہ سیدہ کائنات جب گئی ہیں, میں نے آپ کو بتایا انہوں نے تین چیزوں کا تذکرہ کیا تھا مطالبے میں, یہ لوگ تو صرف فدق کا ذکر کرتے ہیں مگر ہر حدیث میں تین چیزوں کا ذکر ہے, مال فے میں سے پہلے اموال بنو نذیر کا جس کا ذکر اس حدیث میں آیا ہے, حضرت عباس اور حضرت علی کے درمیان جو اختلاف تھا, یہ صدقات مدینہ میں سے تھے, اموال بنو نذیر اور فدق اور خوموں سے اموال خیبر, تینوں کا اکٹھا ذکر ایک ہی مضمون میں تھا, مگر بس ایسے بات چل پڑی, روا روی فدق کی بات چل پڑی, باقیوں کا تذکرہ لوگوں کو نہیں کیا جاتا. مسئلہ پورا کا پورا کمپلیٹ تینوں اموال سے ریلیٹڈ تھا جو کلیئر ہوا. ان کا اختلاف جو لے کے آئے صدقات مدینہ, جو سیدہ کائنات کے مسئلہ فدق کا جو بیان ہے مضمون, اس میں سے ایک حصہ تھا یہ بنو نذیر کے اموال. سیدہ فاروق اعظم نے کہا کہ اللہ کی قسم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان مال کی آمدنی کو دینے میں کسی اور کو آپ پر ترجیح نہیں دی, سب سے پہلے آپ کو دیتے تھے آمدنی کفالت کے لیے, اور نہ آپ کے سوا آپ کا حق کسی اور کو دیا, حتیٰ باقی حاضر المال, حتیٰ کہ جو مال بچ گیا آپ کی کفالت کے بعد وہ پھر باقی جگہوں پر تقسیم فرماتے تھے. یہ حضور کا اصول تقسیم تھا. فکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأخذ منہ نفقۃ سنۃ, سال کا خرچہ اہل بیت کے لیے اور ازواج مطہرات کے لیے نکال کے رکھتے پھر تقسیم فرماتے تھے. یہ جب یہ بات کر دی پھر دوبارہ پوچھا صحابہ کرام سے کیا اس کی بھی گواہی دیتے ہیں کہ وہ خرچہ نکال کے رکھ لیتے باقی تقسیم کر دیتے تھے. سب نے کہا ہاں ہم گواہی دیتے ہیں کہ آقا علیہ السلام ایسے ہی کرتے تھے. پھر وہ حضرت علی حضرت عباس کی طرف متوجہ ہوئے کہ اس خرچہ کفالت کے لیے اہل بیت کا دے کر سال بھر کا باقی سارا مال تقسیم کرتے تھے لوگوں میں مستحقین میں, اس پر پھر گواہی لی دوسری گواہی. اور پھر ان سے پوچھا آپ نے ان سے جب سوال کیا اتعلمان ذلک,
कि आप जानते हैं कि आकल इस्लाम इसी तरह करते थे? काला नाम, हजरत अली हजरत अब्बास दोनों ने गवाही दी, हाँ हम जानते हैं आकल इस्लाम ऐसे ही करते थे। और फरमाया फिर अबू बकर सिद्दीक भी अपनी वफात तक ऐसे ही करते रहे। सैयदना फारूक आजम ने जितवाया उनको, हालांकि तुम अबू बकर के पास दोनों गए थे, सैयदा कायनात के साथ मिलकर तुम गए थे, और आपने जाकर फजी तुम्हारा तत्लुबु मीरासक, तुम्हें मुगालता था उस वक्त, अपनी विरासत तलब करने गए थे, मिन इब्ने अखीक, हजरत अब्बास को कहा अपने भाई के बेटे यानी अपने भतीजे आका अलैहिस्सलाम की बात की, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम की विरासत में से आप बतौर चचा लेने गए थे, व यतलुबु हाजा मीरा समराते ही मैं नबिया, और ये अली अपनी जौजा का जो हिस्सा है विरासत समझ कर ये भी मांगने गए थे, और अब तुम्हें समझ आ गई कि जो तुमने विरासत समझा था वो विरासत नहीं थी, वो माल फै था, कफालत के पैसे अहले बैत को देकर बाकी सारा तकसीम होता था, और आज तुम भी और ये सहाबा सारे मुत्तफिक होकर एक ही गवाही दे रहे हैं। उन्होंने गवाही दी तो उन्होंने कहा कि सिद्दीक अकबर ने तुम्हें यही बात कही थी, और वल्लाह यालमु इन्नहु लसादिक बारुन राशिदुन ताबियुन लिलहक, खुदा की कसम वो सच्चे थे, नेक थे, साले थे, राय राज पर थे, हक की पैरवी करने वाले थे। सीधा फारूक आजम ने कहा मैं भी उन्हीं के नक्शे कदम पर चलने वाला, हक की पैरवी करूंगा, सो आप दोनों मेरे पास आए, पहले किसी वक्त आए थे। सुम्मा ये तनी अंत वहाजा व अंतुमा जमी उन अमरुकुमा वाहिद, तुम दोनों मेरे पास आए और दोनों का मुतालबा एक ही था, मुझे पता है अब तुम विरासत मांगने नहीं आए, उस वक्त विरासत के लिए गए थे, हदीस रसूल सुनकर आपको बात की समझ आ गई, आपने कॉन्सेप्ट विदड्रॉ कर लिया, समझ गए कि ये माल विरासत और माल हिबा नहीं, ये सरकारी खजाना है, अमानत है, कफालत के लिए खर्चा मिलेगा, बाकी तकसीम होगा। अब ये जानकर तुम दोनों मेरे पास आए थे कि कफालत के लिए और तकसीम के लिए ये जिम्मेदारी हम दोनों को सौंप दें, हम इसको निभाएंगे, तकसीम करेंगे, तो मैंने फिर आपको दे दिया ये जिम्मेदारी, दे दी, आप दोनों मिलकर तकसीम करने लगे। मैंने कहा फकुल तो इनशे तुम दफा तो हा इलैकुमा अला अन्न अलैकुमा अहदल्लाह अंता मला फीहा बिल्लजी काना यअमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फखस्तुमा हा बिजालिक, फिर मैंने इसका मुतवल्ली आपको बना दिया, मैनेजर, मैंने इन अमवाल का बनू नजीर और माल फै का मुतवल्ली आपको मैनेजर बना दिया, और आपको कहा कि आप हुजूर अलैहिस्सलाम के तरीके, अबू बकर सिद्दीक के तरीके के मुताबिक मिनवन अब जहां जहां तकसीम करना है आप किया करें, ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट, खलीफा के नियाबत में आप तकसीम किया करें। काला कजालिक, सीधा फारूक आजम ने पूछा क्या बोलो, इसी तरह ही हुआ था कि नहीं, कि इसको तकसीम करने की जिम्मेदारी मैनेजमेंट आपने ले ली थी, मैंने आपको दे दी? काला नाम, दोनों ने फरमाया हां हमको दे दी। قال ثم جئتماني لعقد بينكما, अब दोनों का आपका फिर झगड़ा हो गया है कि तकसीम करने में भी तुम दोनों मुत्तफिक नहीं हो, तो फिर मेरे पास आप आ गए हैं। वल्लाह ला वल्लाह ला عقد بينكما بغير ذلك حتى تقوم الساعه فان اجزتما عنها فردها الي, अब मैं इसकी तकसीम नहीं करूंगा कि आधे की मैनेजमेंट आपको दे दूं और आधे हिस्से की मैनेजमेंट आपको दे दूं, क्योंकि आगे हदीस में आता है उन्होंने कहा कि तकसीम का अगर लफ्ज आ गया तो आने वाली नस्लें समझेगी शायद इन्हीं का माल है और यही विरासत है इनकी, मिल्कियत का कंसेप्ट डेवलप हो जाएगा, इसलिए मैं बांटता नहीं हूं। अगर आप दोनों मिलकर इसकी तकसीम की जिम्मेदारी इत्तेफाक से उस नखूबी से चला सकें तो चलाते रहें, अगर दोनों मिलकर मुतवल्ली नहीं रह सकते तो वापस मुझे लौटा दें, जिम्मेदारी खलीफा की है, मैं खुद इसकी तकसीम का फरीजा अदा करता रहूंगा। ये कहकर उनको वापस भेजा और वो मुतमईन हो गए। अब आप अंदाजा कीजिए, बुखारी और मुस्लिम की एक रिवायत वो सामने रख लें जिस सारे वाकया की तस्दीक सीदना मौला अली शेर खुदा ने लफ्ज ब लफ्ज दोबारा कर दी और सीदना सिद्दीक अकबर के स्टैंड की तौसीक कर दी और तस्लीम कर गए कि ये फदक और अम्बाल बनू नजीर और खैबर अम्बाल फै, इनका कोई ताल्लुक मिल्कियत वरासत और हिबा से नहीं, इनका ताल्लुक कफालत और तकसीम दर उम्मत में, उम्मत में तकसीम से है,
और अब उन्होंने इसकी मिल्कियत नहीं मांगी, इसकी मैनेजमेंट मांगी थी जो उनके पास रही। अब इस हदीस को मैंने इसलिए कोट किया कि यह बात उस हदीस के साथ मजमून समझने में मुमिद रहे और आपके सामने रहे। अब आ रहे हैं उस मसला पर कि रिवायत में जो गादबत के लफ्ज आए हैं उसका क्या जवाब है। तो आइए अब उसका जवाब सुन लीजिए बड़ी तवज्जो के साथ। रिवायत इमाम जोहरी की जो रिवायत है जिसमें मैंने आपको पहले अर्ज कर दिया पिछली नशिस्त में, दोहरा रहा हूं सिर्फ एक जुमले में कि 20 रिवायतों में गादबत और हजरत के लफ्ज नहीं आए, जिनमें से 11 रिवायतें वो हैं बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद तिरमिजी समेत कुतुब हदीस की, इमाम जोहरी के अलावा कोई और रावी है, और उनमें हजरत आयशा भी हैं और दीगर सहाबा कराम भी रावी हैं मगर इमाम जोहरी नहीं है, उनके तरीक से नहीं है। ऐसी 11 रिवायतें हैं जिनमें गादबत का लफ्ज ही नहीं आया, और 9 रिवायात ऐसी हैं जिनमें रावी हजरत इमाम जोहरी हैं गादबत का लफ्ज यूज करने वाले, मगर वो अपनी 11 रिवायतों में गादबत का लफ्ज यूज नहीं करते। तो उनके अपनी रिवायात मरवियात में भी फर्क है। अब ये बात बड़ी संजीदा बन जाती है कि जब खुद उनकी अपनी रिवायात और दीगर रिवायात मिलाकर 20 रिवायात में गादबत का लफ्ज नहीं आया, यानी बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 3508 नोट कर लें, 3508। एक बात ज़हन नशीन रखें ताकि दोहरानी न पड़े, जिस इस हदीस की वाकया की रिवायत में जहां इमाम जोरी रावी नहीं है, सनद में इमाम जोरी नहीं है, कोई और हैं, किसी और के तरीक से रिवायत होने वाली हदीस के मतन में हाजरत और गादबत नहीं है, किसी के तरीक से नहीं आई, कुल कुतुब हदीस को कंगालने के बाद यह बात वसूक एतमाद के साथ कह रहा हूं, यह है सिर्फ जहां भी आई है उस सनद में जोहरी रावी हैं, और जोहरी जहां रावी हैं वो भी आधी रिवायतें गादबत के बगैर हैं, बाज में गादबत आया है। सही बुखारी को 3508 उठा के देखिए, सही बुखारी किताब फदाइल सहाबा बाब मनाकिब क़राबत रसूलिल्लाह व मनकबत फातिमा अलैहि सलाम, हदीस नंबर 3508। ये जोहरी की रिवायत है और गादबत के लफ्ज नहीं है, कोई गादबत हजरत का लफ्ज नहीं आया। फिर सही बुखारी किताबुल मगाजी में दोबारा रिवायत आई है, सही बुखारी में हदीस नंबर 3810 है, बाबू हदीस बनी नजीर, फिर इसमें जोहरी रावी है और कोई गादबत हजरत का लफ्ज नामो निशान नहीं है, 3810। अब इसी तरह सही मुस्लिम में मैं आगे आपको कोट करता हूं। एक चीज यहां और बड़ी इंपॉर्टेंट है हदीस, वो भी सही बुखारी और सही मुस्लिम में है, हाँ वो भी बड़ी जरूरी है, यहीं कोट कर लूं। अच्छा, ये मसला कि फदक अमवाल बनु नजीर और खैबर के खुमस अमवाल फै में विरासत है या नहीं, ये मुगालता सिर्फ सैयद आलम फातिमतु जहरा रजी अल्लाह तआला अन्हो को भी अपनी इश्तिहादी राय की बिना पर एक लम्हे के लिए नहीं हुआ था, यह अजवाज मुतहरात को भी हुआ था, यह मुगालता एक लम्हे उन्हें भी पैदा हुआ, और बुखारी मुस्लिम दोनों में यह हदीस आई। सही मुस्लिम इस वक्त मेरे सामने बाब कौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला नूरसो मा तरकना फहुवा सदाकतुन, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ही रिवायत करती हैं, यह भी बुखारी मुस्लिम दोनों में मुत्तफक है। अन्ना कालत इन्ना अजवाजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हीना तुवफिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरदना अन यबअसना उस्मान इब्न अफ्फान इला अबी बकर फयसअलहु मीरासहुन्ना मिनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम अजवाज मुतहरात हजरत आयशा सिद्दीका के सिवा। हजरत आयशा सिद्दीका फरमाती हैं कि हुजूर के विसाल के बाद अजवाज मुतहरात इकट्ठी हुई और उन्होंने हजरत उस्मान गनी को बुलाया और कहा कि आप हमारी तरफ से नुमाइंदा बनके हज़रत अबू बकर सिद्दीक के पास जाएं और कहें कि हम आका अलैहिस्सलाम की अजवाज मुतहरात हैं, तो जो वरासत में जो माल आका अलैहिस्सलाम का उसमें से जो हमारा हिस्सा हमें दें। जब इतनी बात सुनी तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती कालत आयशा तो लहुन्ना, हजरत आयशा बोल पड़ी, उन्होंने कहा
तुम्हें याद नहीं रहा या आपने नहीं सुना ये इरशाद, अलैसा कद काल रसूलुल्लाह ला नूरसु मा तरकना फहुवा सदकतुन, कि हम अंबिया की विरासत कोई नहीं होती, हम जो कुछ छोड़ते हैं वो सदका और खैरात होता है उम्मत के लिए। तो जब हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने ये बात कही, तमाम अजवाज मुतारात, कईयों के जहन में नहीं रही थी, कईयों ने सुना नहीं था, सारों ने आमन्ना व सदक ना किया और विरासत मांगना का ख्याल तर्क कर दिया। तो आप देख लें दोनों तरफ वाकया पेश आया, इधर चूंकि उन्होंने मीटिंग कर ली और जिक्र कर लिया तो आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा बैठी थी, वो उस्मान गनी को भेजने लगी तो आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने हदीस सुना दी। अब आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने हदीस सुनाई तो अपना रास्ता भी तो बंद किया, विरासत उनको भी तो मिलनी थी, मगर उन्हें विरासत अजीज नहीं थी, फरमान रसूल अजीज था, दीन अजीज था, आका का इरशाद अजीज था, सुन्नत अजीज थी। उन्होंने वो हदीस याद दिलाई, तमाम अजवाज मुतारात ने ख्याल विदड्रॉ कर लिया, उस्मान गनी को नहीं भेजा। तो आपका क्या ख्याल है, अजवाज मुतहरात अगर ये फरमान रसूल सुने तो राजी हो जाएं और विरासत का ख्याल छोड़ दें, और सैयदा कायनात अगर ये फरमान रसूल सुने अपने बाबा का तो ख्याल है वो नाराज हो जाए? आपने सैयदा कायनात का मुकाम क्या समझा है, उनका क्या दर्जा समझा है, जिनको आका अलैहि सलाम ने सैयदतुन निसाइल आलमीन कहा? तो अब यह हदीस इसमें ज़िमनन आ गई, बड़ी इंपॉर्टेंट थी। अब इससे बढ़कर एक बात कहना चाहता हूं इसी ज़िमन में, उस पर फिर आता हूं। अगली बात यह कि सैयद आलम रजी अल्लाह तआला अन्हा ने न सिर्फ ख्याल विदड्रॉ कर लिया और राजी हो गई, बल्कि एक मुकाम पर आपने यह हदीस जो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हा ने सुनाई थी कि आका अलैहि सलाम ने फरमाया था हम अंबिया जो हैं ला नूरसो मा तरकना फहुवा सदकतुन, ये हदीस आगे सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा के तरीक से खुद रिवायत की है कि आका अलैहि सलाम ने यह फरमाया था, हदीस रिवायत की है अन तरीक अबी बकर सिद्दीक सैयदा फातिमतुज़्ज़ारा ने। आप उठा के देखिए इमाम दार कुतनी रिवायत करते हैं अपनी अल इलल में, इलल दार कुतनी में, हजरत उम्मे हानी के तरीक से, और उम्मे हानी रिवायत करती है अन फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, और हजरत फातिमतुज़्ज़ारा रिवायत करते हैं अन अबी बकर सिद्दीक, और लफ्ज क्या है इन्नल अंबिया अला यूरसून, कि अंबिया की विरासत नहीं हुआ करती। सैयदा कायनात ने सिद्दीक अकबर से हदीस सुन के आगे उम्मत को बताया कि अंबिया की विरासत नहीं होती रजी अल्लाह तआला अन्हा। इससे बढ़कर मसला फिद फदक के खत्म हो जाने और आपके राजी हो जाने और फरमान रसूल और उसवा सिद्दीकी को कबूल करने की और शहादत क्या होगी? और सैयदना अली शेर खुदा हजरत अब्बास तीन मरतबा सैयदना फारूक आजम के सामने सब सहाबा कराम की मौजूदगी में शहादत दे रहे हैं, तस्दीक कर रहे हैं कि यही बात है। अब जो सवाल जिसकी हम इस वक्त गुफ्तगू कर रहे थे वो ये कि सही बुखारी में कई रिवायतों में गादिबत हाजरत नहीं आया, हालांकि इब्न शिहाब ज़ोरी रावी है। सही मुस्लिम में कई रिवायतों में नहीं आया, इसी तरह जामे तिरमजी में नहीं आया, मैंने कई रिवायतें आपको पढ़ के बताई, अबू दाऊद की सारी रिवायतों में नहीं आया गादिबत हाजरत। अब उकदा इसका क्या है वो समझने वाली बात है। उकदा ये कि चूंकि सिर्फ इब्न शिहाब ज़ोरी की रिवायत में आया है और किसी और तरीक से रिवायत होने वाली हदीस में लफ्ज़ नहीं आया, सो मैंने कंसंट्रेट किया कि क्यों इब्ने शिहाब ज़ोरी की रिवायत में मिलता है, न कोई और सहाबी रिवायत करता है, न कोई और ताबई, न कोई और रावी। फिर जो रिवायतें इब्ने शिहाब ज़ोरी से मरवी थी जहाँ ये लफ्ज़ आए थे, जिस तरह आदमी लेंसेज लगा के छान पटक करके देखता है, तो मैंने एक एक रिवायत को पटका और तय पे पहुंच गया। फिर मुहद्दिसीन को देखा, आई मैं हदीस को देखा, अकाबिर को, तो सबसे तस्दीक मिल गई इस बात की, सब ने इस अमर को नोट कर लिया था। और वाकया क्या है, ये जो सारे कलिमात हैं जिस पर शोर मचाया जाता है, हदीस की रावी है हज़रत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा, और ये कलिमात हदीस का हिस्सा ही नहीं है, ये इब्न शिहाब ज़ोहरी की अपनी वजाहत है।
हदीस की रावी आयशा सिद्दीका, मतन हदीस खत्म हो जाता है याद रख लें सिद्दीक अकबर के बयान हदीस रसूल पर। ये लफ्ज जो है गादिबत फहाजरत फातिमा, फहाजरत फातिमा फलम तो कल्ले मुहत्ता मातत, नाराज हो गई और जुदाई इख्तियार कर ली और वफात तक कलाम नहीं किया, ये हजरत आयशा सिद्दीका ने कहा ही नहीं है, ये उनकी हदीस के अल्फाज ही नहीं है। ये अल्फाज दर्ज किए गए हैं इब्न शिहाब ज़ोरी ने, अपना गुमान और अपना ख्याल जाहिर किया है। उन्होंने कहां से सुना अल्लाह बेहतर जाने, इसको हदीस में इदराज कहते हैं। सो इस मुकाम पर जहां कोई रावी रिवायत करते हुए हदीस के किसी नुक्ते की वजाहत करने लगे अपने गुमान और अपने ख्याल से और कोई जुमला ऐड कर दे उसमें, तो खा उसका लफ्ज काला आ जाए और खा उसके शागिर्द रिवायत करते करते काला को हज़्फ कर दे, मगर वो जुमले उसके हों, असल हदीस के ना हों जो सिहाबी या सिहाबिया ने बयान की थी, उस हदीस को हदीस मुदरज कहते हैं और ये हदीस ज़ईफ़ होती है। ये वाकया जो गादिबात और हाजरात फलम तो कल्लेमो, ये इदराज इमाम ज़ोहरी है, ये उनकी ज़ाती राय है, ये सैयदा आयशा सिद्दीका का फरमान नहीं और ना उस हदीस बुखारी का हिस्सा है, लेकिन इमाम बुखारी ने रिवायत में चूंकि इदराज है दर्ज कर दिया दयानतदारी के साथ। अब आप कहेंगे इसका सबूत कहां मिला कि ये ज़ोहरी ने इजाफा किया है। अब सुन लीजिए बड़ी तवज्जो के साथ, हदीस खुद बोल रही है, हदीस का मतन बोल रहा है, मैं पढ़ रहा हूं वही हदीस जिसमें ये सारे कलिमात हैं, हदीस नंबर 6346 सही बुखारी की किताबुल फराइज में है। पूरी रिवायत पढ़ो, हद्दसना अब्दुल्ला इब्न मुहम्मद हद्दसना हिशाम अखबरना मामर अन जोहरी अन उर्वा अन आयशा अन फातिमत वल अब्बास अलैहिम सलाम अतया अबा बकर जलता मिसान मीरासहुमा मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहुमा हीना इदन यतलबान अर्दैहिमा मिन फदकिन व सहमहुमा मिन खैबर फकाल लहुमा अबू बकर समेतु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल ला नूरसु मा तरकना सदकतुन इन्नमा याकुलु आल मुहम्मद मिन हाज़ल माल قال ابو بكر والله لا ادع امرا رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنعه فيه الا صنعته। हदीस खत्म, हजरत आयशा सिद्दीका رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث یہاں پر ختم। इसके बाद अगले लफ्ज आए हैं वो मैं पढ़ता हूं। अब ये हदीस की रावी आपने सुन लिया अन आयशा, हजरत आयशा सिद्दीका बयान कर रही हैं पूरा वाकया, और ये कैसे साबित होता है कि हदीस यहाँ ख़त्म हो गई, रिवायत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ख़त्म हो गई और ये इमाम ज़ोहरी का अपना ख्याल और गुमान है जो उन्होंने ऐड कर दिया है अपने ख्याल से, कहीं से सुना, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया सैयदना सिद्दीक अकबर को भी ख्याल गुजरा होगा, तभी तो घर गए और इस ख्याल से कि शायद खफा हों नाराज़ हों तो तसल्ली करने के लिए गए, और उनसे रजामंदी का जब इजहार व ऐलान सुना तो वापस आए अल्लाह का शुक्र अदा करके, तो उनको भी तो ख्याल आया होगा शायद नाराज़ हों। इसी तरह मुमकिन है कुछ और लोगों को अहले बैत में से बनू हाशिम में से मुमकिन है किसी को गुमान गुजरा हो कि फातिमा ज़हरा नाराज़ हैं, और किसी ने अपना गुमान बयान कर दिया हो और इब्न शिहाब ज़ोरी ने किसी और से सुना हो, और उनका एक कंसेप्ट था हजरत आयशा सिद्दीका की बयान करदा हदीस यहाँ ख़त्म हो गई, इसके बाद इमाम ज़ोरी ने इदराज करते हुए अपने तौर पे वजाहत करके अपने लफ्ज डाल दिए, इजाफा कर दिया, और वो क्या कहा, दलील क्या है, इल्ला फी सना तो हजरत आयशा की रिवा आगे लफ्ज आता है काला फहाजरत फातिमा फलम तुकल्लिमु हत्ता मातत, काला सीगा मुजक्कर वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, काला का माना है उस मर्द ने कहा, रिवायत तो आयशा सिद्दीका कर रही है तो काला कौन आ गया, अगर हजरत आयशा सिद्दीका के लफ्ज होते तो लफ्ज होता कालत, मुअन्नस का सीगा इस्तेमाल होता कि उन्होंने हजरत आयशा ने कहा, कि फिर वो नाराज होकर ला ताल्लुक हो गई और वफात तक कलाम नहीं किया, हजरत आयशा सिद्दीका के अल्फाज होते और मतन हदीस होता तो लफ्ज आता कालत, मुअन्नस का सीगा आता, यहां लफ्ज आया है मुजक्कर का काला उस मर्द ने कहा। अब वो मर्द कौन सा आ गया दरमियान में, चूंकि ज़ोहरी के सिवा किसी रिवायत में किसी और ने ये लफ्ज नहीं बोला,
तो मुहद्दिसीन ने दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया कि ये जोहरी ने जाती तौर पे हदीस खत्म हुई। आगे वजाहत करते हुए जुमले बयान कर दिए कि जोहरी ने कहा कि वो शायद नाराज हो गई थी और फिर कलाम नहीं किया। अब हम वो जो दर्जनों अहादीस, सिद्दीक अकबर का कौल, अली शेर खुदा की शहादत, हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब की शहादत, सैयदा कायनात फातिमतुज़्ज़हरा की गवाही, खुदा की कसम खाकर राजी होना, उसको माने या इमाम जोहरी की जाती राय को माने? हम नहीं मानते जोहरी की जाती राय को। क्यों माने? उनका एहतराम सर आंखों पर, मगर ये उनका इदराज है, उनका जाती गुमान है। आप कहें आप कौन होते हैं जोहरी की बात नहीं मानते? भाई हम आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा की वो बात नहीं मानते जब उन्होंने अपनी जाती इज्तिहाद से कहा था कि हुजूर ने अल्लाह को नहीं देखा और कुरान की आयत की दलील दी थी, हमने उनकी बात नहीं मानी। क्योंकि सहाबाए कराम ने जवाब में कहा हमने कानों से रसूलुल्लाह से सुना, हुजूर ने फरमाया था रही तो रब्बी मरतैन, मैंने रब को देखा है। तो जब उनका कयास और इज्तिहाद जाती राय हुजूर की हदीस से टकरा गई तो हमने तो हजरत आयशा सिद्दीका की वो बात नहीं मानी क्योंकि हदीस रसूल के साथ टकरा गई, उनको इल्म नहीं था आका के फरमान का। तो इमाम जोहरी ने जाती राय दी है जो दर्जनों बीसियों हदीसों के साथ टकराती है, हम क्यों माने? यह हदीस का हिस्सा ही नहीं है, यह इदराज है। और इमाम बुखारी की दयानत है कि उन्होंने लफ्ज काला लिखकर, चूंकि जोहरी ने बयान मजमून इसी तरह किया, अगर वो काट देते तो कोई हर्ज नहीं था, मगर उनको पता नहीं था कि किसी जमाने में ऐसे लोग पैदा हो जाएंगे जो इल्म से आरी होंगे, जहालत होगी, खयानत और बदयानती के भरे हुए होंगे और इस तरह उछालेंगे बैठकर और जमीन आसमान एक कर देंगे। उनको क्या पता था कि यह वक्त भी आ जाएगा? उनका इदराज था, उनके लफ्ज हैं और काला खुद दलील है कि जोहरी ने कहा। यह सही बुखारी की हदीस मैंने कोट कर दी, 6346 लफ्ज पढ़िए। अब इसकी मजीद तौसीक होती है। फिर मैं सही मुस्लिम में गया, जोहरी के तरीक से यही जो रिवायत आती है तो इमाम मुस्लिम के हां भी यही चीज मिल गई। सही मुस्लिम में यही अल्फाज जो आते हैं इब्ने शिहाब जोहरी से रिवायत के मुताबिक सारे, अब इसको पढ़ लीजिए। अब इसमें जब आते हैं तो इसके अंदर वो लफ्ज उसी तरह हजरत फातिमतुज़्ज़हरा सैयदना सिद्दीक अकबर का जो कलाम है हदीस का वो बयान खत्म करके आगे मुत्तसिल लिखा हुआ है, काला फहाजरत हो फरम तो कल मुहत्ता तो वफियत। अब ये काला मर्द कौन आ गया दरमियान में? रिवायत तो आयशा सदीका कर रही है रजी अल्लाह तआला अन्हा, ये इमाम जोहरी थे। उन्होंने इमाम जोहरी ने ये अपने तौर पे वजाहत करते हुए अपने जाती गुमान से जो कुछ सुना था या ख्याल था उससे तोजी कलिमात ऐड कर दिए और यह हदीस का मतन नहीं है। अब मैंने और खंगाला, सुनन अबी दाऊद में गया। इमाम अबी दाऊद ने अपनी रिवायत से यही रिवायत इब्ने शिहाब ज़ोहरी की ली और इब्ने शिहाब ज़ोहरी की सुनन अबी दाऊद की हदीस नंबर 2970 है, याद कर लीजिए 2970 किताबुल खिराज। हद्दसना हज्जाज इब्न अबी याकूब, हद्दसनी याकूब यानी बिन इब्राहिम बिन साद, हद्दसनी अबी अन सालेह अन इब्ने शिहाब अखबरनी उर्वा अन आयशा त अखबरत तो बेहाजिल हदीस, वही हदीस है, वही सनद है। और आगे करके आगे इमाम अबू दाऊद ने तसरी कर दी, काला फी है इबन शिहाब ज़ोहरी ने काला फी है, उन्हें और इजाफा कर दिया इस हदीस के बारे में इबन शिहाब ज़ोहरी ने यह कहा। आप अंदाजा कर ली, इमाम अबू दाऊद ने और तसरी कर दी इस हदीस के बारे में इब्ने शिहाब ज़ोहरी ने यह कहा। तो कैटेगोरिकली ये बात एस्टेब्लिश हो गई कि यह हदीस रसूल नहीं है। हदीस रसूल तो है ही नहीं थी, यह तो हदीस थी रिवायत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा थी। एक मुजाकरा था सैयदा कायनात और सैयदना सिद्दीक अकबर का वाकया बयान हुआ, मगर रिवायत हजरत आयशा सिद्दीका का यह हिस्सा ही नहीं है। वकाल फीह इब्न शिहाब ज़ोहरी ने इस हदीस के बारे में यह कहा। आगे अपनी वजाहत आ गई, ये तमाम आइम्मा से यह बात साबित हो गई। और अब आगे मैं उसूल हदीस की एक बात बता दूं, फन असमा और रिजाल पर गहरी नजर रखने वाले
अच्छी तरह जानते हैं कि ये इब्ने शिहाब ज़ोहरी का ये प्रॉब्लम था। इसका मतलब ये नहीं कि आदमी सिका नहीं रहता, मतलब उन्होंने तो अपना अपनी शरा की है ना। सकात होती है रिवायत करने में, वो मोतबर थे, सिका थे, आदिल थे, मुत्तकी लोग थे, सब दुरुस्त। मगर उनके नक्स ये था कि अक्सर जब हदीस कोई रिवायत करते तो उसमें कोई नुक्ता आता तो उसमें अपनी तरफ से उसके तौजी ही जुमले बयान कर देते, शागिर्दों को वजाहत के जुमले कह देते थे। अब सुनने वाले कई तलबा बैठे होते सैकड़ों, किसी की समझ आती लिख रहे होते थे, तो कई वहां हाशिए पे लिख लेते कि काला इब्ने शहाब काला ज़ोहरी, कि ये उनकी वजाहत है। और कईयों को समझ ना आती तो अगले जुमले लिख लेते काला का लफ्ज रह जाता। इस काम को मुहद्दिसीन ने इदराज कहा है, आइमा फन ने इदराज, आप उर्दू में लफ्ज समझते हैं दर्ज करना। कोई कोई आदमी किसी मतन में कोई चीज दर्ज कर दे, वो दर्ज असल वजाहत के लिए करते थे। पढ़ने वाले को साहिब फन होना चाहिए। अब ये जो चीज है इसको उठाइए आइमा फन हदीस और आइमा फन असमा और रिजाल और आइमा फन जर व तादील, अब उन्हें कोट कर रहा हूं। इमाम इब्न सलाह सबसे पहले अजीम मुहद्दिस जो फन हदीस पर जिन्होंने अपनी किताब जामे लिखी और उसकी शरह की है मुकद्दमा इब्न सलाह, उस पर शरह लिखी है इमाम असकलानी ने अन्नुकत, अन्नुकत अला इब्न सलाह। वो बयान करते हैं हाफिज इब्न असकलानी अन्नुकत अला इब्न सलाह में कि कजा कान ज़ोहरी युफस्सिरुल अहादीस कसीरन। ये ज़ोहरी की आदत थी इमाम ज़ोहरी की कि हदीस बयान करके दरमियान में कसरत के साथ उसकी तफसीर कर देते थे अपने पास, और सुनने वालों को मुगालता बाज़ों का लग जाता था कि शायद ये उस हदीस के टेक्स्ट का हिस्सा है। समझ जिसने प्रॉपरली सुन लिया उसने काला करके अलग लिख दिया, जो ना सुन सका वो बाज़ों का समझता था उसी मतन का हिस्सा चल रहा है। ये बड़ी नेचुरल सी चीज़ है। तो हाफिज़ इब्न असकलानी ने इमाम इब्न सलाह की शरह में लिखा कि इमाम ज़ोहरी का ये प्रॉब्लम था। वो बयान करते हुए हदीस का मतन सही बयान करते थे मगर दरमियान में कई जुमले वजाहत के बोल देते, सुनने वाले को मुगालता लगता। उस पर हाफिज इब्न असकलानी बयान करते हैं इमाम इब्न सलाह की शरह में, वो कहते हैं कि चुनाचे उनके जो अकरान थे फकान बादु अकरान ही, उनके कई साथी उलमा दोस्त कुलीग्स उनको कहा करते थे इमाम ज़ोहरी को। अब ये जो मैं आगे बातें बयान कर रहा हूं ये को हदीस फदक की वजह से नहीं निकली। मसला फदक का जवाब देने के लिए ये नुक्ते दर्ज नहीं हुए। भाई ये 800 हजार साल पहले 700 साल पहले की हदीस की किताबों में ऑलरेडी ज़ोहरी के ऊपर डिस्कशन करते हुए किताबों में आ चुका है। अगर किताबों में ना आया होता, मुहद्दिसीन इस फन के आइम्मा ने इसको पहले इमाम ज़ोहरी की आदत में इस चीज को डिस्कस न किया होता तो शायद कोई मेरी बात को रद्द कर देता, उसको राइट था। मगर यह डिस्कस हो चुका है कि ज़ोहरी की यह आदत थी, और यह सिर्फ एक हदीस फदक में नहीं किया, अक्सर हदीसों में तशरी और तफसीर के जुमले बोल देते थे दरमियान में अपनी तरफ वजाहत करने के लिए। तो कहते उनके दोस्त और उनके अकरान उलमा कहा करते थे, कहते थे अफसिल कलामक मिन कलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ोहरी दरमियान में तफसीर ना किया करो अपने कलाम और रसूलुल्लाह के कलाम में, ताकि फर्क रहे। दरमियान में तफसीर और तशरी का जुमला बोलने से कलाम का फर्क बाज़ुकात मिट जाता है, मुगालता लगता है। ये उनके हम जमाना उलमा उनको कहा करते थे, ये वही प्रॉब्लम हो गया एक। और फिर उन्होंने हाफिज इब्ने असकलानी ने किताब नुकत अला इब्ने सलाह उठा के देखिए, उन्होंने फिर इमाम ज़ोहरी की इस आदत के बेशुमार वाकयात हदीसों के बाब में कोट किए। अब मैं वो कोट करने लग जाऊं तो मजमून और तवील हो जाएगा, तो मैंने अभी इस सीरीज में कुछ और सब्जेक्ट भी डील करने हैं, तो मैंने रेफरेंस दे दिया। यानी ज़ोहरी की ये आदत कि हदीस के मतन को रिवायत करते करते तशरी और तफसीर के जुमले बोल देना, हाफिज इब्न असकलानी ने बेशुमार मिसालें दी हैं और उन्वान बनाया इदराजात ज़ोहरी, ज़ोहरी के इदराजात, इसको इदराज कहते हैं। एक आगे हवाला सुनिए, इमाम अल खतीब अल बगदादी मुहद्दिस हैं, इमाम फन हैं, उनकी किताब अल फकी वल मुतफक्के,
मारूफ किताब है फन पर, बड़ी अजीम किताब है, अलफकीब अलमुतफक्के, खतीब बगदादी बयान करते हैं लैस से, और लैस रिवायत करते हैं हजरत रबिया से, और जो रबिया हैं वो हजरत मालिक इबन अनस इमाम अहले मदीना, इमाम मालिक का कौल देते हैं, इमाम मालिक को कोट कर रहे हैं उनकी रिवायत, उन्होंने रिवायत करते हैं काल रबिया, ये जो रबिया हैं वो बयान करते हैं, वो शेख थे इमाम मालिक के, हजरत इमाम मालिक बिन अनस का कौल मैं बाद में अलग कोट करता हूं, अभी मैं पहले इनका ले लूं, मिलाना नहीं चाहता, इमाम मालिक ने भी ये बात कही, मगर इस वक्त हजरत रबिया इमाम मालिक इबन अनस उनके शेख हैं, वो बयान करते हैं कि उन्होंने इबन शहाब ज़ोहरी से कहा, हजरत रबिया ने कहा या अबा बकरिन, इबन शहाब ज़ोहरी को कहा, इज़ा हद्दस्त अन्नास बिरायक फअखबिरहुम अन्नहु रायक व इज़ा हद्दस्त अन्नास बिशै मिन सुन्ना फअखबिरहुम अन्नहु सुन्ना, जब तुम हदीस का मतन बयान करो तो बता दिया करो यहां से यहां तक ये हदीस और सुन्नत है, जब अपनी राय शरा और तफसीर के लिए बयान करना चाहो बता दिया करो अब यहां से यहां तक ये जुमला मेरी शरा है मेरी राय है, ताकि लोगों को आपकी राय और हदीस के मतन में मुगालता ना लग जाए। यह ऑलरेडी किताबों में आ चुका है, हजार साल पहले की लिखी हुई किताब अलफकी वल मुतफक्के, और उनके हम जमाना इमाम रबिया का कौल है कि मैंने खुद कहा ज़ोहरी को कैसे ना किया करो। आगे आइए, इसी तरह ज़ोहरी के जो मुदरजात हैं इदराजात है ज़ोहरी, और उसी में इरसाल भी आ जाते हैं मरासील ज़ोहरी, उस पर मुहद्दिसीन ने कहा कि इन्ना मरासील ज़ोहरी लैसत कवियतन इंदल मुहद्दिसीन, एक ये था और एक इरसाल कर देते थे ऊपर रफा के बगैर बात कर देते अपने एतमाद पर, उन्होंने कहा कि ज़ोहरी के मरासील कवी नहीं है मुहद्दिसीन के नज़दीक। तो दो प्रॉब्लम थे, इरसाल का और इदराज का, और कहा कि ये इस वजह से मुहद्दिसीन के हाँ अगर मुरसल ज़ोहरी हो तो वो कवी नहीं है। अहमद बिन सिनान ने कहा, ये इमाम है हदीस के फन के, कि यहया बिन सईद अल कत्तान रिवायत करते हैं, इमाम यहया बिन सईद अल कत्तान इमाम जर व तादील और फन हदीस के, उनके बारे में कहते हैं काना यहया बिन सईद ला यरा इरसाल ज़ोहरी व कतादा शैअन, वो ज़ोहरी और कतादा के मुरसलात को कोई हैसियत नहीं देते थे, और वो कहते थे यकूलो हुआ बे मंजिलत रीह, इसकी मिसाल हवा की तरह है। ये हाफिज इब्न यस्करानी ने तहजीब व तहजीब में बयान किया। इस तरह इमाम जलालुद्दीन सुयूती तदरीब उर रावी में बयान करते हैं, और तदरीब उर रावी का रेफरेंस लिख लिए जिल्द अव्वल सफा 205, उसमें बयान करते हैं यही बात कि ज़ोहरी के मरासील इमाम इब्न माइन ने यहया बिन माइन और यहया बिन सईद अल कत्तान ने कहा लैसा बिशै। इसी तरह इमाम शाफई ने कहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उन्होंने फरमाया और इमाम बेहकी ने रिवायत किया यहया बिन सईद से भी, उन्होंने कहा कि जो मुरसल ज़ोहरी शर्रम मिन मुरसल गैरही, ज़ोहरी का मुरसल इरसाल दूसरों के इरसाल से ज्यादा नुकसान दे। तो दो चीजों पर मुहद्दिसीन ने पहले गिरफ्त कर दी है, इदराजात ज़ोहरी और इरसालात ज़ोहरी, मुदरजात ज़ोहरी और मुरसलात ज़ोहरी, ये मुदरजात में से है। ज़ोहरी का इदराज है जिस पर वो बयान कर चुके हैं कि ज़ोहरी से उनके अकरान कहते थे कि ये फसल किया करो मुगालता लगेगा, तो ये हदीस और रिवायत उस किस्म में आती है जिसमें इदराज किया है और लोगों को मुगालता लग गया। अब इसी चीज को आगे देखिए, उमर बिन शब्बा रिवायत करते हैं हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ जाना और बात करना मामर के तरीक से, और मामर ज़ोहरी के तरीक से रिवायत करते हैं, और उसमें वो बयान करते हैं इमाम उमर बिन शब्बा, वो बयान करते हैं, अब ये भी ज़ोहरी के तरीक से बयान किया उसकी वजाहत, मगर उस मुकाम पर नहीं आई, ये दूसरे मुकाम पर इन्होंने ले ली है,
हवाला सुन लीजिए, तारीखुल मदीना इमाम उमर बिन शब्बा की। अब वो बयान करते हैं कि वो जो कलेमा उन्होंने बोला कि फलम तो कल्लिम हो फिजालिक, वो कहते हैं उनसे कलाम नहीं किया वफात तक। उन्होंने कहा कि इमाम जोरी ने ये नहीं कहा था, जो रिवायत उनको पहुंची वो कहते हैं इमाम जोरी ने कहा, वो इमामर हैं, फलम तो कल्लिम हो फिजालिक अल माल हत्ता मातत, कि हजरत फातिमा तो जहरा सिद्दीक अकबर से इतना मुतमैन और राजी होकर आई कि वफात तक फिर माल फिदक के बारे में बात नहीं की, दोबारा इस मौजू को नहीं छेड़ा। अब यहां इसकी वजाहत भी आ गई है। अब ये रावी उमर बिन शब्बा जिन्होंने बता दिया अन तरीके जोहरी अन मामर अन जोहरी, कि उन्होंने ये वाज बयान किया कि फलम तो कल्लिम हुफी जालिकल माल लम तो कल्लिम ए फी फदाकिन हत्ता मातत, इतना मुतमैन होके राजी होके वापस आई कि फदक और उस माल के बारे में विसाल तक दोबारा जिक्र नहीं किया, कलाम नहीं किया। वो जो कलाम करना छोड़ दिया उसका मतलब यह था कि दोबारा इस मौजू पर कलाम नहीं किया, मुतमैन हो गई थी, परेशानी नहीं रही आपके जहन मुबारक में। यह तारीख मदीना का हवाला मैंने दे दिया क्योंकि जोहरी पर मदार है। अब उसी जोहरी की रिवायत इस लफ्ज के साथ आ गई है, खुद इमाम जोहरी ने वजाहत कर दी है, वहां वजाहत वो कर दी थी, यहां वजाहत यह कर दी है कि वो जो कलाम नहीं किया, वो जो मैंने लफ्ज बोला था कि कलाम नहीं किया, वो फरमाते हैं कि इसका माना जो लफ्ज बोला मैंने कलाम नहीं किया उसका मतलब था फलम तो कल्लिम हो विजालिकल माल हत्ता मातत, इस माल फिदक फदक के बारे में कलाम नहीं किया। तो पहले इदराज हुआ, वो इजमालन वजाहत तशरी की जिससे मुगालता और फितना बन गया। अब खुद इमाम जोरी ये कहने वाले अपने जुमले की खुद शरह कर रहे हैं कि कलाम न करने का मतलब अपने माल फदक पर दोबारा कलाम नहीं किया। इसी तरह वो हवाला जो मैंने, ये अब ताईद हो गई ना सारी, जो मैं आपको दर्जनों किताबें अहले सुन्नत की आइमा हदीस की अहले तशय्यो की कुतुब हदीस की और शुरू है नहजुल बलागा की, तमाम शुरू है नहजुल बलागा से वो दे चुका हूं, जिसको इमाम बेहकी ने भी और वो भी अन तरीके शाबी रिवायत हुआ, इमाम शाबी अकरान है रावी, तो उन्होंने कहा वो इसके साथ ताईद हो गई कि सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने जब गए अपने इत्मीनान कल्ब के लिए सुम्मा तरद्दाहा हत्ता रदियत, और ये जुमला वल्लाह मा तरक्तु दार, मैंने आपको नाराज किस लिए करना था, हमने आपके हक में हक तल्फ क्यों करना था, हमने खुदा ना खास्ता क्यों गसब करना था, उस रब की इज्जत की कसम जिसके कब्जे कुदरत में जान है, हमने तो माल दौलत घर बार औलाद अज़्ज़ा अक़ारिब सब कुछ छोड़ा अल्लाह की रजा के लिए, रसूल की रजा के लिए और अहले बैत आपकी रजा के लिए, तो हमने तो इतने बड़े कदम आपकी रजा के लिए उठाए, हम आपको नाराज क्यों कर सकते हैं। ये सुनकर फिर पूछा अब बताइए आप राजी हैं कि नहीं, उन्होंने कहा मैं राजी हो गई और अर्ज की अल्लाहुम्मा शहद मेरे अल्लाह तू गवाह हो जा मैं राजी हूं। अब यही चीज जो मैंने कोट की है तमाम हवाला जात से, इसको इमाम इब्ने साद ने भी रिवायत किया है। अब मुअर्रिखीन की बात भी ले लें, वो मुहद्दिसीन की आइमा हदीस की रिवायतें थी और मुख्तलिफ उलमा अकाबिर अहले तशय्यो की रिवायतें थी, मुअर्रिखीन भी लेते हैं, मुअर्रिख न्यूट्रल आदमी होता है, तो तारीख के तरीक से भी ये चीजें आई हैं तबकात इब्ने साद में, आप उठा लीजिए सफा तबकात इब्ने साद जिल्द 8 सफा 27, उसके अंदर हजरत फातिमा जहरा के तर्जमा में तबकात इब्ने साद फरमाते हैं। और दूसरा हवाला ये चीज जो इमाम इब्ने साद ने तबकात में कोट की, इसी को मुहिब तबरी ने अर्रियादुन नदरा में कोट की, वो फरमाते हैं कि ज़ाकरा अन्न फातिमा लम तमुत इल्ला रादियतन अन नबी बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, उन्हें कहा फातिमा तु जहरा की खुदा की कसम वफात नहीं हुई मगर इस हाल में कि वो अबू बकर सिद्दीक से राजी थी। कोई ये कहे कि नाराज गई वो झूठ बोलता है तो मत लगाता है। अब ये मुअर्रिखीन इमाम तारीख की राय है। इसी को अल्लामा ऐनी ने उम्दतुल कारी में कहा कि ये कवि और जय्यद कौल और सनद है और साबित है। अल्लामा ऐनी की उम्दतुल कारी जिल्द 15 सफा 20 को उठा लीजिए शराह बुखारी में,
और ये बात कि सैयदा फातिमा ज़हरा राजी गई सैयदना सिद्दीक अकबर से, वो कहते हैं वज़ाहिर अन्न शअबी सामियाहू मिन अली और मिम्मन सामियाहू मिन अली। इमाम शाबी ने यह बात या तो बराह रास्त अली शेर खुदा के सुसे सुनी है या सैयदना अली शेर खुदा ने किसी को रिवायत किया जो सिका तरीक से इमाम शाबी को पहुंची है। कहते इसलिए इसका तरीक जैद है कि सैयदा फातिमा ज़हरा का राजी जाना हज़रत अबू बकर सिद्दीक से दुनिया से, ये मौला अली शेर खुदा की रिवायत है जो अन तरीक शाबी हमें पहुंची। इसी तरह रियाद अन रियाद नुद्रा में मुहिब तबरी रिवायत करते हैं आगे, और इब्न समान ने भी इसको रिवायत किया अल मुवाफका ने, और इमाम औज़ाई ने इसको रिवायत किया इमाम औज़ाई के तरीके से। एक जमाना उधर वो ज़ोरी हैं, इधर शाबी हैं, औज़ाई हैं। वो बयान करते हैं इमाम औज़ाई कि मुझे ये रिवायत पहुंची है बतरीक जय्यद कि जब फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला के बारे में जो शक्ल था तबीयत पे खफ़िया नाराज़गी थी, फरमाते व दाखल अलैया सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला आपके पास गए, आपकी खिदमत में हाजिर हुए, और फदाखल अलैहा फरमाते हैं कि उन पर हज़रत अली शेर खुदा उनके पास आए, पूछा सारा वाक़या और पूछा कि वो राज़ी हो के पूछते हैं कि कसम खाते हैं कि क्या आप मुझ पर राज़ी हैं, अबू बकर सिद्दीक पूछते हैं, फरादियत उन्होंने कसम के जवाब में कहा राज़ी राज़ी थी। इसको मुहिब तबरी ने रिवायत किया है रियाद नदरा में। अब इसको और हवाला देखिए, फ़ैन अबा बकरिन قال لفاطمه رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا صدیق اکبر نے حضرت فاطمہ الزہرا سے کہا یا بنت رسول اللہ اے تاجدار کائنات کی شہزادی پوچھا انت علیہ ساخطت پوچھا کیا آپ مجھ سے ناراض ہیں۔ اب دیکھیے کتنی پریشانی لائق تھی انہیں صرف اس خیال سے کہ کہیں سیدہ کائنات ناراض نہ ہو۔ ارے آپ کو کیا محبت ہے سیدہ کائنات سے जो अबू बकर उमर उस्मान और अली हुजूर के सहाबा को थी। आपने तो बातें बना के एक दंगे फसाद क्रिएट कर दिए जिन्होंने बराह रास्त उनकी शान हुजूर अलैहिस्सलाम की जुबान पाक से सुनी थी, उन्हें कदर मंजिलत थी या आपको होगी। सीदना सिद्दीक अकबर का आलम देखिए इज्तिराब का, अलैया साखिदतुन क्या सीदा कायनात क्या आप मुझ पर नाराज हैं, घर जाकर कहा। अब जवाब सुनिए, और फिर सैयदना सिद्दीक अकबर ने पूछा फ इन कान इंदक मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी ज़ालिका अहदुन फ अंत सादिकतुल मुसद्दकतुल मामूना अला मा कुल्तु। आप मुझे बता दीजिए अगर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे कोई वादा किया था और फदक आपको दे दिया था, आप मुझे जुबान से बता दीजिए आप सच्ची हैं, तस्दीक करने वाली, तस्दीक शुदा हैं, अमानत वाली हैं, सादिका हैं, मुसद्दका हैं, मामूना हैं। अगर आपको रसूल पाक ने दे दिया था आप खुद गवाही दे दें, आपके सपुर्द कर दूंगा, कदमों पे दे दूंगा। ये सिद्दीक अकबर ने कहा। ये बातें होती रही मगर साफ जाहिर है सैयदा कायनात का इसके ऊपर जवाब पॉजिटिव नहीं है। वो उनका हजरत आयशा सिद्दीका के इज्तिहाद की तरह, वो जो दीदार इलाही के बाब में था, ये उनका ख्याल था तकसीम के निज़ाम को देख कर के शायद दुआ का ये हमारे लिए कर दिया, जवाब नहीं आया। काला फमा काम अबू बकर हत्ता रादियत व रादिया सैयदना सिद्दीक अकबर सैयदा कायनात की चारपाई के करीब घर से उठे नहीं उस वक्त तक जब उन्होंने फरमा नहीं दिया अबू बकर सिद्दीक मैं राजी हूँ। वह राजी हो गई, उन्होंने रजा का ऐलान किया, आप भी राजी हो गए, तब आप बाहर आए। ज़ाकर अहुल ऐनी ने इमाम ऐनी ने जिक्र किया उम्दतुल कारी बाब फर्दिल खुमस। उसके बाद हाफिज इब्ने कसीर को देखा मैंने, वो ले आया हूं अल बिदाया वन निहाया, हाफिज इब्ने कसीर की मारूफ किताब अल बिदाया वन निहाया, उनकी जिल्द 5 सफ़ा 299 जिल्द 5 सफ़ा 299। उन्होंने तमाम रिवायात को जमा करके तत्बीक की है और तत्बीक करके एंड लुब लुबाब ये निकाला है। वो कहते हैं कि हम तक ये रिवायतें पहुंची हैं सिका मुत्तसिल मुहक्का और साबिता कि अन अबी बकर रजी अल्लाह तआला अन्नहु तरद्दा फातिमा कि उन्होंने सैयदा फातिमा ज़हरा को राजी किया और उनका विसाल नहीं हुआ हत्ता रदियत जब तक वो राजी नहीं हो गई थी। वो हालत रजा में दुनिया से रुखसत हुई
और फिर उसके बाद हाफिज इब्न कसीर ने इमाम इब्न साद की रिवायतों को भी लिया ताईद में, इमाम बहकी की रिवायतों को भी लिया ताईद में। अब यहां एक बात ज़िमनन कह दूं, एक नुक्ता और न रह जाए, वो जो एक बात रिवायतों में शिया हजरात ने अपनी किताबों में दर्ज कर दिया, हमारे यहां नहीं है, कि उनका दावा कि आका अलैहिस्सलाम ने उनको हिबा कर दिया था, ये उनका एक दावा है। इस बहस में अहले सुन्नत की कुतुब हदीस में तो है नहीं, मैंने सारी हदीस आपको पढ़ के सुना दी, मगर जो उन्होंने अपनी किताबों में लिखा कि हिबा कर दिया था, उसके जो रावी वो बयान करते हैं वो एक मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन जुबैर है, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, फिर अगले रावी फुजैल बिन मरजूक हैं, तीसरे रावी नुमैरी बिन हसान हैं। ये रिवायत और सनद है जिससे वो हिबा का वाकया बयान करते हैं कि हज़रत फातिमा तुज़्ज़ारा का कहना कि मुझे हिबा कर दिया था, रावी ये हैं। ये तीनों रावी जो हैं इस लिहाज से ये रिवायत मुसलसल बितशय्यो है, ये सारे शिया रावी हैं। अब शिया रावियों के ढकोसले हम क्यों मान लें, उम्मत क्यों मान लें, क्योंकि उनका तो मदार सारा इसी एक मनगढ़ंत मकजूबा पर था, तो उन्होंने तो गढ़ के ये बातें की हैं। उन्हीं गाली तशय्यो करने वाले रावियों ने तो फसाद डाला है उम्मत में और नस्लों को गुमराह किया है। इसमें ये बहुत बड़ा ज़ौफ है, क्योंकि मुसलसल भी शिया हैं। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, उनके बारे में अजली कहते हैं ये कूफी और शिया थे। इमाम अबूज अस्कलानी ने तहजीब में लिखा कूफी शिया थे। फुजैल बिन मरजूक ने कहा उनके बाद, अब दूसरे रावी हैं फुजैल बिन मरजूक, इमाम याहिया बिन मईन ने उनके लिए कहा अन्नहु शदीद अत्तशय्यु, गाली शदीद शिया थे, ये दूसरा रावी है। अल अजली, इमाम अजली ने कहा कान फीह तशय्यु, उनके अंदर तशय्यु था, तहजीब में आया, और इनको रिजाल इमामिया शिया में शुमार किया गया है। अल मामिकानी, शिया आलिम हैं जो जड़ो तादीर और असमाओ रिजाल के माहिर हैं। अलमामिकानी, वो अपने रिजाल में लिखते हैं कि ये मजहूल उल हाल हैं, शिया थे और बकाया इनके हाल का पता ही नहीं कैसे थे। और नुमैरी बिन असान तीसरे रावी हैं, उनके बारे में कहते हैं कि किसी जगह वो मामिकानी बयान करते हैं मजहूल उल हाल हैं, फलम अजिद अहदन बिहाजल इसमें फी कुतुब रिजाल ला फी कुतुब अहल सुन्ना वला फी कुतुब शिया। वो कहते हैं मुझे तो इस नाम का बंदा ही कोई नहीं मिला, न सुन्नी किताबों में न शिया किताबों में, इतना मजहूल उल हाल है, उसके अहवाल ही नहीं मिले। अब ये तीनों मुसलसल बे शिया, एक मजहूल उल हाल वो भी शिया, दूसरे भी शिया, अब मुसलसल में शिया सनत के साथ हम हिबा की मनगढ़ंत रिवायत क्यों मान लें? अहले सुन्नत की किसी किताब ने नकल नहीं किया, उनका ढकोसला है, उन्होंने फितना फसाद पैदा करने के लिए डाल दिया। और मैंने आपको पचासों रिवायात और हदीस कुतुब शिया और कुतुब अहले सुन्नत से सैयदा कायनात का राजी हो जाना, राजी हो जाना, राजी हो जाना कोट करके बयान कर दिया। अब इतनी मुसद्दका बात के मुकाबले में ऐसे ढकोसलों की क्या हैसियत रह जाती? यहां पर वो एक और बात कर सकते हैं और बात को करते हैं कि इस तरह की हिबा की एक रिवायत इमाम जलालुद्दीन सुयूती की किताब अद्दुरुल मंसूर में आ गई। अब ये भी उनके पास एक हथियार हो सकता है, वो कोट करते हैं कि जलालुद्दीन सुयूती ने अद्दुरुल मंसूर में कहा। अब मैंने अद्दुरुल मंसूर खोली, उसमें कोई सनद मौजूद नहीं थी। हम अद्दुरुल मंसूर को जानते अच्छी तरह, उसमें हर किस्म की रिवायात आ जाती, जरा नहीं करते इमाम जलालुद्दीन सुयूती। अगर सनद बयान कर दे तो पता चल जाता है कि सनद की आदमी तनकी कर लेता है, जरो तादील करता है, नहीं थी। फिर वही रिवायत मजमो जवायद में देखी अल हैसमी की और तबरानी में, उसमें उन्होंने सनद बयान की थी यही रिवायत की। जब सनद तक पहुंचे तो सुन लें इमाम जलालुद्दीन सुयूती की अद्दुरुल मंसूर वाली रिवायत की हकीकत यह है, उसका ऊपर पहला रावी अतिया अल औफी है। और तमाम मुहद्दिसीन अस्माए रिजाल और अइम्मा फन्नो जरा के वो कहते हो वह दईफ़ुन मतरूकुन, वो इतना दईफ है कि वो मतरूकुन हदीस है, उसकी हदीस कबूल नहीं की जाती, खत्म हो गया किस्सा। मुसनद अबू याला में इसको देखा, दो मुकाम पर जिक्र आया और वो बयान करते हैं कि इसी रिवायत के साथ अतिया के साथ है। और अतिया की पोजीशन क्या है? वो कहते हैं कि
ये जो अतिया अल औफी है ये हुसैन बिन यजीद तहान एक उस सनद में दूसरी रिवायत दूसरी सनद में इनका नाम आया है, और ये जो हुसैन बिन यजीद तहान है ये इमाम जलाल इमाम अस्कलानी ने मीज़ान उल इतदाल में लिखा हुआ लय्यन उल हदीस, ये खुद ज़ईफ़ है। सईद बिन हुसैन का नाम आया इमाम यहया बिन मईन ने कहा हुआ शीयुन, ये भी शिया है। मैं हर सनद जो अवेलेबल है उसकी मैं तनकी कर रहा हूं, वो भी शिया रावी है और कदरी भी है और शिया भी है। इमाम असदी ने कहा यह शख्स कूफी है मुनकर उल हदीस, कूफा के रहने वाला मुनकर उल हदीस है। इमाम इब्ने अदी ने कहा हदीस हो लैसत बे महफूजा, उसकी रिवायतें महफूज नहीं हैं। इमाम अस्कलानी ने अत्ताजीब में भी इसी बात को बयान किया, और अल्लामा मामेकानी ने अपनी असमाउ रिजाल की किताब तनकीहुल मकाल उसके अंदर लिखा कि यह शख्स जैदी शिया था और ज़ईफ था हदीस में। ये सुन लें, अब असमाउ रिजाल की खुद शिया किताब अल्लामा मामेकानी तनकीहुल मकाल में लिखते हैं कि जैदी शिया था और ज़ईफ था। फिर तीसरा रावी फुजैल बिन मरजूक है इस सनद में। पहले तीनों रावी एक सनद ही बाकी मैं बयान कर चुका, अब दूसरी रिवायत इसकी सनद के भी तीनों रावी बता दिए, ये भी मुसलसल में शिया हैं और बिद्दुआफा और मतरुकीन हैं। फुजैल बिन मरजूक उन्होंने कहा कि ये भी इमामिया शिया है, असमाउ रिजाल की किताबों में दर्ज है, और सारी दोनों रिवायतों का मदार हिबा की रिवायत का मदार अतिया अल औफी पर है, और अतिया अल औफी का आलम यह है कि यह खुद भी शिया था। अतिया अल औफी ये शिया थे। अल्लामा मामेकानी जो शिया मुहद्दिस हैं असमाउ रिजाल के, वो अपनी किताब रिजाल में तनकीहुल मकाल जिल्द दो सफ़ा 253 में वो लिखते हैं कि ये अपने हमारे शिया रिजाल में से अतिया अल औफी, उन्होंने खुद शुमार किया है शिया रिजाल है और रुवात में से, और ये करते क्या थे, और ये हिबा की रिवायत उन्होंने अबू सईद खुदरी की तरफ मंसूब कर दी है कि सैयदना अबू सईद खुदरी ने रिवायत किया कि वह हज़रत फातिमा तुज़ारा की बात के वो अतिया कर दिया हिबा कर दिया था। अब उसकी जरा की है, वो जरा ये है, मामेकानी बयान करते हैं कि ये वो शख्स अतिया अल औफी इन्होंने गलत मंसूब किया अबू सईद खुदरी की तरफ, अबू सईद खुदरी नहीं थे। अतिया अल औफी काना या खुजुत तफसीर अनिल कलबी, ये कलबी से उनकी मजलिसों में जाके तफसीर सीखते थे और तफसीर का कलाम समा करते थे, और जो कलबी हैं उनकी कुनियत थी अबू सईद। कलबी जिनसे अतिया अल औफी समा करते थे उसकी कुनियत अबू सईद थी, और अतिया औफी क्या करता था कि जिसको रिवायत करता वो अबू सईद सिर्फ कह देता, अबू सईद मशहूर आदमी नहीं था, ज्यादातर लोग अबू सईद का नाम सुन के समझते अबू सईद खुदरी हैं, तो ये चुप कर जाते वजाहत नहीं करते थे, और वो अबू सईद कुनियत वाले कलबी थे ताकि वहम हो जाए लोगों को अबू सईद खुदरी का। इसलिए इमाम इब्ने हिब्बान ने कहा कि ये ज़ुअफ़ा में से हैं। अन्ना उसामिया मिन अबी सईद अहदीस फलम्मा माता जाला युजालिसुल कलबी यहदुरु बिसिफतिही, और वो याद करके उसकी कुनियत अबू सईद थी, और जब वो रिवायत करते वो कहते उनसे लोग पूछते मन हद्दसा का हाजा, आपको ये बात किसने बताई, फयकूल हद्दसनी अबू सईद, बस इतना कहता मुझे अबू सईद ने बताई। और मुहद्दिसीन कहते हैं कि वो उसके जहन में तो पता होता था कि कलबी है मगर वजाहत नहीं करता था कलबी, सुनने वाले अबू सईद खुदरी समझ के, इस वजह से किताबों में अबू सईद खुदरी का नाम आ गया। वो अबू सईद कलबी था जो अतिया अल औफी अशी की रिवायत में आया है। ये रिवायत भी ख़त्म हो गई, और इमाम अहमद बिन हम्बल ने कहा वो ज़ईफ़ुल हदीस हैं, और इमाम हुशैम भी रिवायत करते कि वो बयान किया करते कि वो ज़ईफ़ुल हदीस हैं। अत्तहज़ीब में इमाम अस्कलानी ने भी कहा ज़ईफ़ुल हदीस हैं, अल्लामा ज़हबी ने भी कहा ज़ईफ़ुल हदीस हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल ने भी कहा, मीज़ानुल इतदाल में भी कहा ज़ईफ़ुल हदीस हैं, जल्द 4 सफ़ा 239 और 240। लिहाजा ये कोई रिवायत अबू सईद खुदरी से मरवी नहीं है, ये मरविया अनिल कलबी है, और अतिया औफी शिया, और उनकी सनद सारी मुसलसल में शिया है जो मैंने जिक्र कर दी। ये वो कैफियत थी उस पूरे बयान की
जिस पर मदार था हिबा की रिवायत का, और वो सारा बयान जिसके ऊपर सैयदना सिद्दीक अकबर के साथ फदक का मांगना और था। और आखिरी बात जो आज ख़त्म जिस पर करना चाहता हूँ वो ये कि ये उनको नाराज़ बनाया माज़ल्ला सैयदा कायनात को सैयदना सिद्दीक अकबर से, और वो नाराज़गी बनाकर फिर सैयदना फारूक आज़म के साथ इल्ज़ाम और तोहमत लगाई घर जलाने की और दरवाजे तोड़ने की, ये बात रह गई। इसे मैं इंशाअल्लाह अगली नशिस्त में, कल की नशिस्त में, घर जलाना दरवाजे तोड़ने ये जो पूरा एक तमाशा बना रखा है ये आखिरी गुफ्तगू इस मेरी सीरीज़ की, इस पर कल गुफ्तगू करूँगा इंशाअल्लाह। अब आखिरी बात कि सैयदा कायनात चूँकि राज़ी हो गई, मसला फदक हल हो गया, ख़त्म हो गया और उनके माबैन कोई इख्तलाफ न रहा, इसलिए जनाजा भी सैयदा कायनात का अरजह कौल के मुताबिक सैयदना सिद्दीक अकबर ने पढ़ाया। ये पूरी क़यामत बपा कर रखी है यहाँ बरतानिया में और टीवी चैनलों पर और कुतुब में हर तरफ और मजालिस में कि सैयदा कायनात ने फरमाया था वसीयत की मौला अली शेर खुदा को, मेरा जनाजा रात को उठाना, मैं नहीं चाहती अबू बकर मेरे जनाजे में शरीक हो। रात को जनाजा उठाया गया, इतनी बेअदबी की इंतहा कि सैयदा कायनात का जनाजा दो चार आदमी जाके रातों रात तदफीन करके आ रहे हैं, कोई क्या कहेगा मुसलमानों के निस्बत। और सैयदना सिद्दीक अकबर से छुपाने के लिए रात को जनाजा उठा। अब आज की गुफ्तगू में इस उकदा को भी हल कर दूं कि हमारी तो तमाम कुतुब में सैयदना सिद्दीक अकबर ही नहीं, सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु दोनों का सैयदा कायनात के जनाजे में शरीक होना बिल इत्तेफाक आया है। ये अफसाना झूठा गढ़ लिया गया राफजी खाली लोगों ने, और कैसे वो जनाजे में शिरकत से महरूम रह सकते। सैयदा कायनात की यादत करने वाली, अलालत में देखभाल करने वाली, पूरा अरसा बीमारी अलालत के पहले दिन से लेकर विसाल के दिन तक, वो तो हजरत सिद्दीक अकबर की जौजा रात दिन उनके पास उन्होंने भेजा हुआ था देखभाल करने के लिए, हजरत असमा बिन थुमैस सैयदना सिद्दीक अकबर की जौजा मोहतरमा, उनको भेजा हुआ था रात दिन, वो हजरत फातिमतु जहरा के पास थी विसाल तक, हत्ता के तदफीन तक भी वो पास थी। जौजा अबू बकर सिद्दीक की रात दिन इयादत के लिए पास हो और खबर अबू बकर सिद्दीक को ना चले और उनको जनाजे में शिरकत की इजाजत ना हो, कितनी गैर मंतकी और गैर माकूल बातें। अगर कोई ये कहे कि वो और नस्बत से बुलाया था कि पहले जाफर बिन अबी तालिब की जौजा थी, पर वो जमाना गुजर गया, जाफर बिन अबी तालिब के बाद तो सैयदना सिद्दीक अकबर के अक्द में आ गई, उनकी जौजा थी, उन्हीं के बद से मोहम्मद बिन अबी बकर थे जिनको मौला अली शेर खुदा ने पाला। और कुर्ब इतना कि सैयदना सिद्दीक अकबर की जौजा सैयदा फातिमतु जहरा की देखभाल करती हैं विसाल तक, और सैयदना सिद्दीक अकबर के विसाल के बाद मौला अली शेर खुदा उन्हीं असमा बिन तुबैन से निकाह करते हैं, फिर उनकी जौजा हो गई। दुश्मनों की बेवा से कोई निकाह करता है? अब मैं कोट कर दूं जो आखिरी हिस्सा है आज की गुफ्तगू का, सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु या सैयदना फारूक आजम की सैयदा कायनात के जनाजे में शिरकत। इस वक्त मेरे सामने अत्तबकातुल कुबरा है इमाम इब्न साद की, इनसे बड़ा मुअर्रिख इस्लामी तारीख का कोई नहीं है, कोई मुअर्रिख नहीं है इनसे बड़ा इस्लामी तारीख का, और मुहद्दिस भी हैं बड़े पाए के। इसकी जिल्द 8 मतबूआ बैरूत है मेरे सामने, जल्द 8, और ये फिन निसा है। इस जल्द को आप उठाइए और इसको देखिए, इसमें इमाम इब्न इसहाक ने तबकात में बयान किया है एक रिवायत, अखबरना मुहम्मद इब्न उमर हद्दसना मामर अनिज़ोहरी, ये वही इब्न शिहाब ज़ोहरी हैं जिनकी रिवायत पर सारा मदार करके किया हुआ था कि नाराज हो गई, ये वही ज़ोहरी रिवायत कर रहे हैं। अच्छा, एक रिवायत तो ये कि सैयदना अली शेर खुदा उन्होंने अन्ना अलीयन सल्ला अला फातिमा रजी अल्लाह तआला ना, एक कौल। दूसरा कौल जो इमाम शाबी से भी आया, वो फरमाते हैं सल्ला अलैहा अबू बकरिन रजी अल्लाह तआला अन्हु व अन्हा, सैयदना सिद्दीक अकबर ने सैयदा कायनात फातिमतु ज़हरा का जनाजा पढ़ाया, इमाम इब्न साद ने बयान किया। तीसरा अलग रिवायत हजरत शबाबा बिन सवार, वो रिवायत करते हैं अब्दुल आला बिन अबिल मसाबिर से, वो हजरत हम्माद से, वो हजरत इब्राहिम अन्नखी से, قال صلى ابو بكر الصديق على فاطمه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر عليها اربعا,
वो अलग तहकीक बयान करते हैं कि सैयदना सिद्दीक अकबर ने सैयदा फातिमा तुज़हरा की नमाज जनाजा पढ़ाई, इमामत करवाई और चार तकबीरें पढ़ी आपके जनाजे पर। वो सबूत के तौर पे ला रहे हैं कि चार तकबीरें होती हैं नमाज जनाजा में। ये थी तबकात इब्न साद। अब दूसरे तारीख इस्लाम के सबसे बड़े मुअर्रिख एक इमाम इब्न साद थे, जिनसे दो कौल मैंने इमाम सैयदना सिद्दीक अकबर की नमाज जनाजा की इमामत के बता दिए, एक कौल मौला अली शेर खुदा का। अब दूसरे सबसे बड़े तारीख इस्लाम के मुअर्रिख इमाम वाकदी, तारीख के मुअर्रिख हदीस के बाब में नहीं तारीख में, वो बयान करते हैं अपनी किताब यानी तारीख अल वाकदी में, आगे उनका बयान आता है। और वो बयान करते हैं कि जब सैयदा कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का विसाल हुआ, फहादा रहा अबू बकर व उस्मान व अब्दुर्रहमान बिन औफ व ज़ुबैर बिन अवाम। जो ही विसाल की खबर आई सीधा उनके घर अबू बकर सिद्दीक भी पहुंच गए। दूसरी रिवायत एक और आगे आएगी, उमर फारूक भी पहुंच गए, या हजरत उस्मान पहुंच गए, अब्दुर्रहमान बिन औफ पहुंच गए, हजरत ज़ुबैर बिन अल अवाम पहुंच गए। सब जलील और कदर सहाबा सैयदा कायनात के दर दौलत पे पहुंच गए। और वहां पहुंचकर जब जनाजा मुबारक रखा गया, आगे सुनिए, तो सैयदना अली शेर खुदा ने कहा, फ़क़ाल अली इब्न अबी तालिब तकद्दम या अबा बकर। मौला अली शेर खुदा ने कहा, अबू बकर सिद्दीक आप आगे बढ़िए और जनाजा की इमामत कराइए। इस पर सैयदना सिद्दीक अकबर ने फरमाया, काला अतकद्दम व अंत शाहिद, आप मौजूद हैं, आप यानी शौहर हैं, आपके होते हुए मैं आगे बढ़ूं, आप पढ़ाएं। मौला अली शेर खुदा ने दोबारा कहा, काला नाम फतकद्दम फवल्लाह ला युसल्ली अलैहा गैरुक, ए अबू बकर सिद्दीक आपके सिवा खुदा की कसम कोई नमाज जनाजा फातिमा का नहीं पढ़ाएगा, खलीफा रसूल हैं आप ही पढ़ाएंगे। ये कसम खा के मौला अली शेर खुदा ने कहा, फवल्लाह ला युसल्ली अलैहा गैरुक, अबू बकर सिद्दीक खुदा की कसम आपके सिवा कोई और शख्स जनाजा नहीं पढ़ाएगा। फतकद्दमा अबू बकर फसल्ला अलैहा फदुफनत लैला, फिर आप आगे बढ़े, सैयदना सिद्दीक अकबर ने नमाज जनाजा की इमामत कराई और रात को आपकी तदफीन की गई। और अबू बकर सिद्दीक ने वसल्ला अबू बकर अला फातिमा फकब्बर अलैहा अरबा, दूसरी रिवायत है, आपने नमाज जनाजा में चार तकबीरें पढ़ाई। यह भी आपके सामने आ गया पूरा हवाला। और ये जो रिवायत आपको बयान की, इसकी सनद भी सुन लीजिए एक और, सैयदना सिद्दीक अकबर का होना और मौला अली शेर खुदा का कसम खा के कहना कि अबू बकर सिद्दीक खुदा की कसम कोई और जनाजा नहीं पढ़ाएगा सिवाय आपके, सो आपने नमाज जनाजा पढ़ाया, इसको रिवायत किया है इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने। सुन लें क्या किस्से और तमाशे बना रखे हैं लोगों को गुमराह करने के, पेट के धंधे हैं, कारोबार और तिजारत बना रखा है दीन को। और फितना फसाद, अल्लामा ने कहा था, दीन मुल्ला फी सबीलिल्लाह फसाद। मेरे अहले तशय्यो बेटो बेटियों भाइयों अजीजान मिल्लत, गौर से सुने और फ़र्क देखें कि दीन की अजमत किस तसव्वुर में है, आका अलैहिस्सलाम की हुरमत किस तसव्वुर में है, हुजूर की तरबियत और सोहबत का फैज़ किस तरफ नज़र आता है। और हकायक अहले तशय्यो की अइमा अतहार अहले बैत अहले सुन्नत की कुल कुतुब के मुतमद और मुस्तनद और सिका रिवायतें जहाँ इकट्ठी मिल जाती हैं, उसे माना जाए या मुतफर्रिक ढंडोरे जो पीटे गए उसको माना जाए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने रिवायत किया, अन अली इब्न अल हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अर रियादुन नदरा भी उठा के देखी मुहिब तबरी में, काला मातत फातिमा बैन अल मग़रिब वल इशा, सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया, हज़रत सैयदा कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का विसाल मग़रिब और इशा के दरमियान हुआ, फहादा रहा अबू बकर व उमरा व उस्मान व ज़ुबैर व अब्दुर्रहमान बिन औफ। जो ही आपका विसाल हुआ, एक लम्हे में अबू बकर सिद्दीक भी हाजिर हो गए, उमर हाजिर हो गए, उस्मान पहुंच गए, हजरत ज़ुबैर बिन अवाम पहुंच गए, अब्दुर्रहमान बिन औफ पहुंच गए। और जब जनाजा के लिए आपका चारपाई मुबारक रखी गई, काला अली रज़ी अल्लाह तकद्दम या अबा बकर, ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमा रहे हैं। अगला हवाला दे रहा हूँ मुहिब तबरी का, कि सिद्दीक अकबर आप आगे बढ़िए जनाजा पढ़ाइए, काला व अंत शाहिदुन या अबुल हसन, ए अबुल हसन ए अली शेर खुदा आप खुद मौजूद हैं, त
तब भी मैं बढ़ के जनाजा पढ़ाऊं, आप क्यों नहीं पढ़ाते? काला नाम तकद्दम फवल्लाह ला युसल्ली अलैया गैरुक, खुदा की कसम अबू बकर सिद्दीक आपके सिवा कोई और जनाजा नहीं पढ़ाएगा। तब फतकद्दम अबू बकर फसल्ला अलैहा व दफनत लैला, तब सीना सिद्दीक अकबर आगे बढ़े और आपने जनाजा पढ़ाया। ये वो हवाला था। अब बहुत बड़ी मोतबर तारीख की किताब हाफिज़ इब्ने कसीर की अलबिदाया वन निहाया, और वो रिवायत करते हैं इमाम इब्ने कसीर इमाम इब्ने असाकिर से, और इमाम इब्ने कसाकिर वो पूरी सनद के साथ मिन तरीक़े शैबान बिन फर्रूख अन मोहम्मद बिन ज़ियाद अन महमून बिन मेहरान अन अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, ये भी अहले बैत की रिवायत है। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला उन्होंने रिवायत किया, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब आदम अलैहिस्सलाम का की वफात हुई तो मलाइका ने उन पर चार तकबीरें पढ़ी थी। ये उनका वाक़या बयान करके और फिर वो सुन्नत सिद्दीक अकबर बयान करते हैं और वो कहते हैं व कब्बर अबू बकर अला फातिमा अरबान, और जब अबू बकर सिद्दीक ने सैयदा फातिमा तुज़ारा की नमाज जनाजा पढ़ाई आपने भी चार ही तकबीरें पढ़ी। व कब्बर उमर अला अबी बकर अरबान, उमर फारूक ने भी अबू बकर पर चार तकबीरें पढ़ी थी और सुहैब ने भी हज़रत उमर पर चार तकबीरें पढ़ी थी, सारे जनाजे गिनवा दिए। कब्बर अबू बकर अला फातिमा अरबान, सिद्दीक अकबर ने सैयदा कायनात का जनाजा पढ़ाया चार तकबीरों के साथ। तबकात इब्ने साद का रेफरेंस आप सुन चुके इमाम शाबी के हवाले से जो मैंने दे दिया। अब एक और अल्लामा इब्ने जौजी अल मुंतजिम तारीख इस्लाम की अजीम किताब और अस्माउर रिजाल के लिखते हैं जल्द चार सफ़ा 96 इमाम शाबी और इमाम इब्राहिम नखी से रिवायत करके फरमाते हैं वसल्ला अलैहा अबू बकरिन रजी अल्लाह ताला अनु व दफनत लैला। ये सब सहाबा सब ताबईन के यहाँ इत्तेफाक और इजमा है, इस पर इख्तलाफ ही नहीं था कि अबू बकर सिद्दीक ने जनाजा पढ़ाया सैयदा कायनात का और रात को तदफीन की गई। और इसी तरह अगली रिवायत बयान करते हैं अल्लामा इब्ने जौजी तल्कीहो फुहूम अहल असर अपनी किताब जल्द अव्वल सफ़ा 31 में, उसमें भी फरमाते हैं कि इस तरह 3 माह आका अलैहिस्सलाम के विसाल के 3 माह बाद आपकी वफात हुई या 6 माह बाद वफात हुई और आपकी उम्र मुबारक उस वक्त 29 बरस थी। 29 बरस मौला अली शेर खुदा ने आपको गुस्ल दिया, और एक रिवायत है कि उन्होंने ही नमाज जनाजा पढ़ाई, और दूसरी रिवायत है कि हज़रत सिद्दीक अकबर ने नमाज जनाजा पढ़ाई, और एक रिवायत में हज़रत अब्बास का नमाज जनाजा पढ़ाना भी आया। ये इमाम अल्लामा इब्ने जौजी ने और रिवायत दी। फिर उसके बाद अल्लामा ज़हबी लिसानुल मीज़ान में बयान करते हैं जिल्द 5 सफ़ा 240 और हदीस रकम रिवायत नंबर 840, उसमें बयान करते हैं सैयदना इमाम जाफ़र सादिक का कौल, आप सुन लीजिए। वो रिवायत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की थी इमाम सैयदना सिद्दीक अकबर का जनाजा पढ़ाना, अब सैयदना इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की रिवायत देते हैं अल्लामा ज़हबी। वो कहते हैं कि सैयदा कायनात का विसाल रात को हुआ, फजा अबू बकर व उमर व उस्मान व तलहा, चारों सहाबा सैयद अबू बकर हज़रत उमर उस्मान तलहा सारे पहुँच गए, और फ़काल अबू बकर ले अलीम तकद्दम, सैयदना सिद्दीक अकबर ने कहा नमाज जनाजा की सफ़ में खड़े हुए कि आप आगे बढ़िए और नमाज जनाजा पढ़ाइए। आप तो कहते हैं कि शिरकत ही नहीं की जनाजे में और शिरकत करने नहीं दी गई, तो या हज़रत अली शेर खुदा ने पढ़ाया है तो उनको मौला अली शेर खुदा को सैयदना सिद्दीक अकबर ने आगे किया मुसल्ले पर कि आप पढ़ाइए आप शोहर हैं, और सिद्दीक अकबर ने पढ़ाया है अगर तो मौला अली शेर खुदा ने कसम खा के कहा आपके सिवा कोई नहीं पढ़ाया। और अक्सर रिवायात और अर्जा कौल अकाबील में से वो सिद्दीक अकबर के नमाज जनाजा पढ़ाने के हक़ में है। मुहिब तबरी ने भी ज़खायरुल उकबा फी मनाकिबे ज़विल क़ुरबा में रिवायत किया जल्द अव्वल सफ़ा 54, और वो इमाम मालिक बिन अनस उनसे रिवायत करते हैं इमाम अहले मदीना, अब उनकी रिवायत वो फरमाते हैं सल्ला अलैहा अबू बकरिन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इमाम मालिक कहते हैं कि सीधा कायनात इमाम मालिक से बढ़कर मुहक्किक अहले मदीना के अहवाल का और कौन है। फरमाते हैं अबू बकर सिद्दीक ने जनाजा पढ़ाया था रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। फिर एक और रिवायत बड़ी अजीम मुहिब तबरी ने
الرياض النضرة في مناقب العشرة جلد 296 उसमें लाए हैं इमाम मालिक और रिवायत लाए हैं इमाम जाफर सादिक से। ये तो कुल आइमा अथार अहले बैत बता रहे हैं अबू बकर सिद्दीक ने जनाजा पढ़ाया। आप किस राह पे चले हुए हैं और नौजवानों को क्या बहका रहे हैं ये लोग, क्या बता रहे हैं? अगर आपकी किताबें नहीं लिखती तो उसका जवाब बड़ा वाज़ेह है कि जब खुलफाए राशिदीन को माज़ल्ला काफिर कहना शुरू कर दिया, मुर्तद बना दिया, गासिब बना दिया, जालिम बना दिया, तो आपकी किताबें इस तरफ क्यों आएंगी? वो तो सारा अफसाना खराब हो जाता है। जरा दूसरों से भी पूछ लिया करें, न्यूट्रल मुहद्दिसीन से, आइमा से, मुहक्किकीन से, मौरखीन से, और उनके तुरक और असानीद के साथ आइमा अहले बैत से पूछें। सो इमाम मालिक रिवायत करते हैं अन जाफर इब्ने मोहम्मद, सीधना इमाम जाफर से, इमाम जाफर रिवायत करते हैं अन नबी यानी अन इमाम मोहम्मद अल बाकर, इमाम मोहम्मद अल बाकर से, वो रिवायत करते हैं जद्दई अली इब्ने हुसैन इमाम ज़ैनुल आबिदीन से। ये पूरी सनद आइमा अहले बैत की सनद है और वो फरमाते हैं इमाम जाफर सादिक अन इमाम मोहम्मद अल बाकर अन अली इब्ने अन अली ज़ैनुल आबिदीन आइमा अथार अहले बैत की सनद। कहते हैं कि मगरिब और इशा के दरमियान विसाल हुआ, फहादा रहा अबू बकर व उमर व उस्मान व जुबैर व अब्दुर्रहमान बिन औफ, तमाम खुलफा राशिदीन यके बाद दीगर सहाबा कराम पहुंच गए। अबू बकर, उमर, उस्मान, हजरत जुबैर, अब्दुर्रहमान बिन औफ सब पहुंच गए। जब जनाजे के लिए आपकी चारवाई मुबारक रखी गई, हजरत अली ने कहा तकद्दम या अबा बकर, आप आगे बढ़िए और आप नमाज जनाजा पढ़ाइए। हजरत अबू बकर ने फरमाया आप मौजूद हैं तो आप पढ़ाइए। उन्होंने कहा नहीं, खुदा की कसम फवल्लाहि ला युसल्ली अलैहा गैरुक, अबू बकर सिद्दीक खुदा की कसम आपके सिवा कोई जनाजा नहीं पढ़ाएगा। चुनाचे आप आगे बढ़े, फसल्ला अली अबू बकर, तो उन्होंने नमाज जनाजा पढ़ाई। अरे सीदना सिद्दीक अकबर की नमाज जनाजा पढ़ाना और मौला अली शेर खुदा का कसम खा के कहना कि आपके सिवा कोई नहीं पढ़ाएगा, आप खलीफा तो रसूल हैं, ये तो रिवायत सारी अहले बैत पाक के इमामों की रिवायत है, ये तो दूसरों की रिवायत ही नहीं है। इसी तरह मकदसी, इमाम मकदसी रिवायत करते हैं जखीरतुल हुफाज में जिल्द 2 और सफा 1172 रिवायत नंबर 2493, उसमें रिवायत में भी यही है और उसमें यह कि सीदा कायनात का विसाल हुआ मगरिब और इशा के दरमियान, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, तलहा, जुबैर और सईद सारे पहुंच गए, जमात जमातुन कसीर, सहाबा कराम की कसीर जमात उसी लम्हे पहुंच गई। और इमाम मालिक रिवायत करते हैं और इमाम मालिक फिर रिवायत करते हैं हजरत इमाम जाफर बिन सादिक से, जो मैंने पूरी रिवायत आइमा अथार अहले बैत की दी। तो उन्होंने आगे बढ़कर कहा कि अबू बकर ने कहा फ़काल अबू बकर ने ले अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अली आप नमाज जनाजा पढ़ाएं, मगर सैयदना अली शेर खुदा ने कहा ला वल्लाहि ला तकद्दम तो वअंत खलीफतु रसूलिल्लाह, खुदा की कसम मैं आगे नहीं बढ़ूंगा, मैं आगे नहीं बढ़ूंगा, वअंत खलीफतु रसूलिल्लाह ला तकद्दम, खुदा की कसम मैं आगे नहीं बढ़ूंगा, आप रसूलुल्लाह के खलीफा हैं, खलीफा तो रसूल मौजूद हो तो मैं नमाज जनाजा की इमामत कैसे कराऊं। काला फतकद्दम अबू बकर फसल्ला अलैहा फकब्बर अलैहा अरबन व दफन लैला दफन हाले, वो आगे बढ़े, खलीफा रसूल को कहा आप पढ़ाएंगे, सीदना सिद्दीक अकबर ने नमाज जनाजा पढ़ाई, चार तकबीरें पढ़ी गई, फिर आपको मौला अली शेर खुदा ने दफना लैला रात को फिर आपकी तदफीन फरमाई। और आखिरी रेफरेंस, अब मैंने आपको 14 के 15 तमाम कुतुब के हवाला जात आइमा हदीस के, आइमा अतार अहल बैत के, मुद्दसिन के, मौरखीन के दे दिए, ये 15 किताबों से दे दिए कुल, तो आप 50 पे चले जाएं। हमारे यहाँ आइमा अतार अहल बैत के यहाँ बग़ैर इख्तलाफ के मौला अली शेर खुदा का कहना कसम खाकर सिद्दीक अकबर का जनाजा पढ़ाना साबित है। कंजुल उम्माल हदीस की मोतबर किताब जिल्द 12 सफ़ा 231, उसके अंदर रिवायत है कंजुल उम्माल सफ़ा 231 जिल्द 12, फिर अन जाफर इब्ने मोहम्मद इमाम सैयदना इमाम जाफर सादिक रिवायत करते हैं अन अबी है अपने वाले सैयदना इमाम मोहम्मद अल बाकर से, उन्होंने फरमाया काला मातत फातिमा बिन्त नबी, सैयदा कायनात फातिमा तुज़ारा का विसाल हो गया, फजा अबू बकर व उमर, अबू बकर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फौरन पहुंच गए और सैयदना अली शेर खुदा, अबू बकर सिद्दीक ने अबली शेर खुदा को कहा तकद्दम या अली, अली शेर खुदा आप आगे बढ़िए और जनाजा पढ़ाइए।
मगर मौला अली शेर खुदा ने कहा खुदा की कसम अंत खलीफतुल्ला ला तकद्दम व अंत खलीफतुल्ला, अल्लाह की कसम मैं आगे नहीं बढ़ूंगा इमामत जनाजा के लिए, आप अल्लाह के खलीफा हैं, आप पढ़ाइए। फतकद्दमा अबू बकर फसल्ला अलैहा, तो सैयदना अली शेर खुदा के इसरार पर और कसम खाने पर सैयदना सिद्दीक अकबर आगे बढ़े और उन्होंने सैयदा कायनात की नमाज जनाजा पढ़ाई। ये था सैयदा कायनात का सफर रुखसत, खुलफाए राशिदीन के साथ राजी होकर, सिद्दीक अकबर के साथ राजी होकर, और उनकी नमाज जनाजा पढ़ाने वाले सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु और मौला अली शेर खुदा कसम खाकर उन्हें मुसल्ला इमामत पर खड़ा करने वाले, कसम खाकर। और ये सारी दास्तान जनाजा इमाम जाफर सादिक बताने वाले, इमाम मोहम्मद अल बाकिर बताने वाले, सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम बताने वाले। लिहाजा दुरुस्त बात यह है कि उनमें इख्तिलाफ़ इज्तिहादी राय पर छोटे, ये सहाबा कराम में भी होते थे, अहले बैत अथार के माबैन, मैंने आपको आज हदीस इसलिए सुनाई, हज़रत अब्बास और हज़रत अली के दरमियान भी हो गया था, इसी मसला फदक और अमवाल बनू नज़ीर माल फै पर हो गया था, हज़रत अब्बास हज़रत अली का वसीयत लिखवाने के मौजू पर भी इख्तिलाफ़ हो गया था, हज़रत अब्बास चाहते थे जाके वसीयत लिखवा लें अहले बैत के हक़ में खिलाफत की, मौला अली शेर खुदा फरमाते थे अल्लाह की कसम नहीं जाऊँगा वसीयत लिखवाने, अगर ना कर दी तो क़्यामत तक अहले बैत को नहीं मिलेगी, इस पर भी इख्तलाफ था। सहीफा जब लिखने के लिए कहा था किरतास हदीस किरतास लाओ, तब भी हर हदीस की रिवायत बता रही है कि अहलुल बैत में तनाज़ा हो गया था, इख्तलाफ हो गया था, वक्त आसमू और उनके दरमियान झगड़ा हो गया था। तो मसाइल पर इख्तलाफ राय निज़ा ये तो अहले बैत अथार में भी होता रहा है, सहाबा कराम में होता रहा है, और मैं पिछली नशिस्तों में आपको 300 साल की मिसालें दी हैं आइमा अथार अहले बैत के माबैन होता रहा है, सैयदना ज़ैद बिन अली, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम मोहम्मद बिन हनफिया और इमाम ज़ैनुल आबिदीन चचा भतीजे में इख्तलाफ रहे, सैयदना ज़ैद बिन अली और इमाम मोहम्मद बाकर सगे भाई इमाम ज़ैनुल आबिदीन के दोनों बेटे, उनमें इख्तलाफ हुए इमामत के मसले पर, हज़रत नफ्स ज़कीया इमाम मोहम्मद अल बाकर और इमाम इमाम जाफर सादिक में इख्तलाफ हुए, और मैंने सैयदना इमाम हसन अस्करी तक भाइयों के 5-5 भाई अगर एक इमाम के हैं उनमें इख्तलाफ हुए। मैंने इब्तदाई नशिस्तों में 7 घंटों में इस मौजू पर मैंने 3 सदियों को कवर किया था, इख्तलाफ़ इल्मी मसाइल पर, फिक्री मसाइल पर, मुख्तलिफ चीज़ों के की ताबीर और तशरीह पर, इतलाक पर, ये होते रहते हैं, मगर इसको इतना तोलानी करना, इतना बढ़ाना, और खुदा ना खा तो उसको कुफ्र और इर्तदाद पर और जबर और जुल्म पर और खुदा जाने कहाँ कहाँ तक ले जाना, इससे तौबा करनी चाहिए। उम्मत की नौजवान नस्लों के ईमान के खिनमन को खुदारा न जलाओ, उम्मत पहले बड़ी परेशान है, दहशतगर्दों ने एक इंतहा कर रखी है, कत्लेआम कर रखा है, चुन चुन के मार रहे हैं, एक कत्लेआम उधर हो रहा है, इस्लाम की बदनामी हर तरफ है, नौजवान नस्ल इस्लाम से बहक रही है, हालात बड़े दिगरगु हैं, उधर आप खुलफाए राशिदीन को गालियाँ दे रहे हैं, सहाबा इकराम को मुर्तद मुनाफिक बना रहे हैं, सहाबा और अहले बैत में जंग करवा रहे हैं, उम्मत को इंसानियत को क्या नक्शा हुजूर की नबुवत और रिसालत का और हुजूर की तैयार की हुई जमात का क्या नक्शा है किरदार दिखाना चाहते हैं, ऐसी बातों को रद्द कर दें और उस रास्ते पर आएं जो रास्ता कुरान सुन्नत रसूल और सहाबा कराम और अहले बैत अथार के माबैन मुआफ़कत मवद्दत और मोहब्बत पर कायम है। अब इंशाअल्लाह ताला कल की नशिस्त में एक आखिरी तोहमत रह गई थी कि वो सैयदना फारूक आज़म पर तोहमत कि वो बैत कर, बैत का मसला तो हल हो गया कि मौला अली शेर खुदा ने खुशी से बैत कर ली, मुशीर हो गए, मगर एक वाकया इस तरह झूठा मंसूब है कि सैयदा कायनात के घर पर गए माज़ल्ला और आग लगा दी और घर तोड़े और अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम हज़रत मोहसिन उनके बतन मुबारक में थे तो इस्कात हो गया गिर गए, इस तरह की एक अजीब अफसाना बना रखा है, एक क़्यामत बपा कर रखी है, तोहमत इल्ज़ाम झूठ और कज़ब उसी तरह का जैसे पहले की चीज़ें मैंने अर्ज़ की। कल की नशिस्त में इंशाअल्लाह इस मौज़ू पर गुफ्तगू करूँगा और 1-2 असानीद की सनदों की बातें और हैं रेलिवेंट करके, तो कल की नशिस्त के साथ ये सिलसिला गुफ्तगू इंशाअल्लाह मुकम्मल हो जाएगा। वमा अलैना इल्लल बलाग।
خير الخلق كلهم.